Hi everyone, as you all are known, today's webinar that is just going to start in a while, and we're just taking two more minutes before beginning, and it's okay, so just we are just waiting for more people to join in, and then we'll be beginning our work. So I have seen Mr. Russell is already here. Welcome to the online session, sir, and thanks for giving time. And thanks to cybersecurity cell for being available for this wonderful session that we are going to have from you. And just in a while, our host for today will be joining us, and then we'll be beginning it officially. So let's just wait for two more minutes, and then we'll begin. Thank you. Till the time, all are requested to keep yourself arranged in some location where is least network interruption, and you must be having a good internet connection, and arrange yourself in a position that you're not getting disturbed. So yes, let's just start after one more minute. Thank you. Dipanshu, aapko meri awaaz aa rahi hai? Yes sir, you are audible. Perfect. हेलो सर, कैन यू गेट मी? आपको मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी, हाँ जी सर, यू आर क्लियरली ऑन. वीडियो दिख रहा है मेरा? जस्ट अ मिनट. नो सर, वीडियो नहीं दिख रहा ना? नो. अच्छा, एक सेकंड, अब तो सेटिंग्स चेक कर लेते हैं हम लोग. यस श्योर. Thank you so much, sir, for joining today and giving us this opportunity to arrange this session. Thank you, Dipanshu, for having me today. So we'll be just beginning in a while. Let's just wait for more participants to join, and then we'll begin. Let's just wait for 30 more seconds, and then we'll begin. हाँ, 12:30 बजे बस. मेरे पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है. अरे बहुत जल्दी बन जाएगी. मैं ओके, ईशा यू कैन बिगिन नाउ. ऑलराइट, शैल आई स्टार्ट? या थैंक यू. Respected keynote speaker, Mr. Ankush Mishra, Deputy Superintendent of Police, Cybersecurity Uttarakhand Police. Honorable Mr. Kapil, President and CEO, Parivartan.
Mr. Dipanshu, Chief Secretary and Project Manager, Parivartan, Mr. Prashant, Convener of Dehradun Branch Parivartan, Ms. Parul, Co-Convener of Dehradun Branch Parivartan, Ms. Shivani, Coordinator Panthini, dear volunteers, organizing team, and fellow participants, a very warm greetings to you all. Today, I, Isha Thapa, volunteer of Parivartan the Change NGO, is going to moderate today's event, which is conducted by Parivartan the Change NGO, which comes under the project Panthini, in collaboration with Cyber Security Cell Uttarakhand. Ladies and gentlemen, it is my honor to welcome you all on today's webinar. The topic for the same is cybersecurity threats and the way ahead. Cybersecurity is important because it protects all categories of data from theft and damage. This includes sensitive data, personally identifiable information, protected health information, personal information, intellectual property, data, and governmental and industry information systems. Through this informative webinar, we will be knowing and want you all to stay aware of the latest phishing scams, various threats to your cybersecurity, and the way to deal with them. And today, we are delighted to have Mr. Ankush Mishra, Deputy Superintendent of Police, Cybersecurity Uttarakhand Police, as our keynote speaker for this illuminating session to speak and make us aware on the subject. Before commencing the session, I would like to invite Mr. Dipanshu, Chief Secretary and Project Manager of Parivartan, to kindly speak a few words about Parivartan and the project Panthini. Over to you, sir. Okay, thank you. Thank you so much, Isha, for this nice start. Well, talking about Parivartan, for all those who are new to Parivartan, and for Isha sir also, this particular work that we are doing was actually started with a social welfare group. It was not an NGO in the beginning. So we began working from 2016. And then we were working on almost all the social causes. We were doing awareness and all. But by the end of the year, we realized that it is very important to have some, ground changes, and there should be an exact issue that you must be working on. So we started working on three major issues by then. The very first was the education, then the environment, and then women empowerment. So on all these three issues, we had our projects named in a Parshala, which used to deal with the slum education. And it's a kind of a program in which we are providing a bridge course to the students who are belonging to these slum. Let's not call them students, let's call them kids only, because they have never been to schools, or most of them are just dropouts. So we go to their location, we give them classes, we give this 3 or 4 months bridge course, and then afterwards we actually enroll them. So our main motive remains on mainstreaming them into the proper schooling education. Now the second project of ours is the Prithvi Ke Umar Badao project, and just as the name suggests, it covers all those initiatives taken by Parivartan, which are promoting a good environment, and we are rejuvenating rivers and just our society. So this comes on to our third project, and this particular event and this particular webinar that is being organized today falls under this event only. It's Panthini, and it deals with all those cases or all those incidences that happen with women, and that makes us realize that yes, women empowerment is still something that needs to be brought on light. So this particular session that has been organized is actually the culmination of the works that have been done by the Dehradun team of Parivartan, because we started our Dehradun team in 2018, and we were having our convener Dibyanshi Kushwaha then, but then after it was rejuvenated again by Prashant as the convener, and right now we are having Parul as the convener. So this whole story began just by your efforts, by the people from Dehradun, by the volunteers' efforts from Dehradun, and thanks to volunteers like Isha and Preeti and everyone who have been consistent in their support. Well, talking about this cyber cell seminar, there was a very first event that we conducted in this Panthini project in Dehradun. It was a kind of Panthini baitak, and there we met the ASP Law and Order Mamta Bohra ma'am. And there we got the suggestion to visit the cyber cell. So there was one more session that was organized earlier, but just because of COVID, so a very few volunteers of ours and a very few teammates of ours could join that. It was just 20 to 30 kids that were allowed. So this session has been organized just in that note again. And I'm thanking again to Mishra sir,
and heading it over to like Isha again. And thanks for having me. Thank you. Thank you very much, sir, for giving us a brief description about the organization. Without any further ado, please allow me to invite Mr. Ankush Mishra to speak on the subject. But before that, I would request all the participants to kindly post their queries on the chat in the chat box. These will be taken at the end of the session. So, ladies and gentlemen, let's give it up for Mr. Ankush Mishra. Sir, are you there? Okay. Is my voice audible? Yes, sir. You are perfectly audible. Okay, fine, fine. So, thank you. First of all, thank you, Dipanshu. Thank you, Parivartan NGO. Thank you, Isha, and everyone else who are associated with this NGO. And I would be rushing through my slides because the content is actually a bit lengthy, but I will try to cover the basics. Because the kuch basics hame pata honi chahiye, that would be I would be covering. So as far as I could understand the agenda of the meeting and the agenda of the webinar, some points will be related to general cybercrime and some would be related to specifically related to women and child. So I would be just starting my presentation. I will be sharing my screen. Is my presentation visible? Yes, sir, it is. Okay, fine. तो मैं स्टार्ट करता हूँ. दो तीन चीजें मैं क्लियर कर देता हूँ. किसी आई रिक्वेस्ट एवरीवन टू स्विच ऑफ देयर माइक्स अगर किसी का माइक ऑन है. दूसरी चीज है जैसे कि ईशा सेड इफ एनीबॉडी हैज गॉट एनी डाउट एनी क्वेरी दे कैन आस्क द क्वेरीज एट द एंड ऑफ द सेशन. तीसरी चीज क्या है कि थोड़ा सा वेबिनार में एट टाइम्स नेट कनेक्टिविटी इज एन इश्यू. सो इन केस अगर नेट डिस्कनेक्ट होता है तो प्लीज बेयर विद मी. आई विल ट्राई टू गेट एन ऑल्टरनेटिव और दूसरा हम कोई नेट कनेक्ट कर लेंगे. तो कमिंग टू द पॉइंट मैं अपनी स्क्रीन आपको दिखाता हूँ. एज यू कैन सी अगर एनी टाइम इफ यू फील दैट माय स्लाइड इज नॉट मूविंग देन काइंडली इन्फॉर्म मी. सो कमिंग टू द टॉपिक रिलेटेड टू साइबर फ्रॉड्स बेसिकली व्हेन वी टॉक अबाउट साइबर क्राइम इज अ काइंड ऑफ अ क्राइम व्हिच इज डन ऑन एन ऑनलाइन मीडियम थ्रू अ डिजिटल मीडियम. It could be done through your mobile, through your desktop, through your laptop, through any digital electronic medium. If any crime is committed, that is called cyber crime. Now, basically, I always, whenever I'm doing any presentation or like teaching anyone, normally I dwell upon, I normally deal with cases related to contemporary cyber frauds. Usi pe main aapko dono hi cheeze, traditional or contemporary cyber frauds ke baare mein aapko ek brief overview dunga. So basically, whenever we are talking about cyber crime, we can divide cybercrime into two phases in India. First being the phase of 2000 to 2010, the traditional cybercrime tha, jo ki aapko us samay phone aata tha bank se ki bank manager bol raha hai aapki KYC expire kar gayi, aapka checkbook expire kar gaya, aapki koi account detail expire kar gayi, to aapko bank se phone aata tha ki aap phone pe apni personal ya banking details share kar le. That was a phase from 2000 to 2010, jise main kehta hu traditional cybercrime. In the era post 2010, that is in the phase of 2010 to 2020, it was the phase called contemporary cyber fraud, jahan pe there was a revolution or there was a big revolution of mobile data packets. When we got access to free internet, jab hame ek GB, 2 GB free internet Jio ne, Airtel ne sabne dena shuru kiya, that time humne notice kiya ki ek sudden there was a upsurge of crime जो कि कंटेम्प्रेरी साइबर फ्रॉड आया जिसकी हम बात करते हैं. तो कमिंग बैक टू द स्लाइड, जैसे देख सकते हैं तो इंपैक्ट ऑफ साइबर क्राइम कैन बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स फॉर फोर पार्ट्स: प्रॉपर्टी क्राइम, बॉडली क्राइम, क्राइम अगेंस्ट सोसाइटी एंड क्राइम अगेंस्ट नेशन. हम चारों के बारे में अभी डिस्कस करेंगे कैसे ये इम्पैक्ट करते हैं. साइबर क्राइम को नॉर्मली इफ यू हैव टू ब्रेक डाउन, आई नॉर्मली ब्रेक डाउन इनटू फोर पार्ट्स: द फर्स्ट बीइंग द बैंकिंग कार्ड फ्रॉड, द सेकंड बीइंग द मोबाइल फ्रॉड, थर्ड बीइंग द सोशल मीडिया एंड लास्ट बीइंग द कंप्यूटर रिलेटेड. कमिंग टू द बैंकिंग कार्ड फ्रॉड, now this is, as I told about the most traditional cyber crime, this was the most you can say most traditional cyber crime, in which normally we used to see that people used to get a phone call from bank representatives and they used to ask for your personal and banking details, stating any false narration, false stories,
asking you for your personal details like password, PIN, OTP, CVV. So I would just request all the listeners, kindly never ever share your personal or banking detail with anyone. तो कोई भी आपको बैंक से बोलता है, वॉलेट से बोलता है कि हम यहाँ के रिप्रेजेंटेटिव बोल रहे हैं, तो कभी भी अपनी पर्सनल डिटेल आप जो है आप फोन के माध्यम से किसी से भी शेयर ना करें. ये एक बहुत बड़ा इश्यू आता है जो हमने देखा है कि मेनी टाइम्स मेनी ऑफ अस आर विजिटिंग बैंक्स एंड देयर वी ऑब्टेन एनी डॉक्यूमेंट दैट कुड बी रिलेटेड टू चेकबुक, पासबुक, एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड्स, क्रेडिट कार्ड्स, कुछ भी आपको अगर बैंक से डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं तो काइंडली इंश्योर दैट द पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट दैट यू आर बीइंग प्रोवाइडेड बाय द स्पेसिफिक बैंक इट इज इन एन इनक्लोज्ड एनवेलप. बहुत बार ऐसे लिफाफों की सील खुली होती है, दैट मीन्स समवेयर द कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट has been compromised. तो इस चीज को आप हमेशा इंश्योर करें कि कभी भी कोई भी अगर आपको डॉक्यूमेंट बैंक से मिल रहा है तो वो एक बंद लिफाफे में ही मिले. This is the issue of cloning. Now this is a one of the most you can say common cyber crime which is called ATM card cloning. Now what exactly is cloning? Cloning is creating a replica. Replica that is the exact copy of my debit card with another dummy card. So how exactly does this happen? You must have seen a number of POS machine. आपके स्क्रीन के सामने जो मैंने PPT बनाई है, उसमें आपको एक POS machine दिख रही होगी. This is called point of sale machine. बहुत से shops में we generally swipe our cards. We don't carry so much of cash. So this is called the POS machine. Similarly, we have seen the ATM machines. वहाँ पे एक skimming device होता है या एक slot होता है जहाँ पे हम अपना normally we skim our cards. Now what the criminal does is that he or she installs a skimmer. जो स्लॉट होता है वहां पे एक स्कीमर इंस्टॉल कर देता है जो कि हमारे मैग्नेटिक स्ट्रिप की जो डेबिट कार्ड की मैग्नेटिक स्ट्रिप होता है उसको कॉपी करता है. दिस डेटा इज कॉपीड इनटू अ डमी डेबिट कार्ड और हमारा जो कार्ड है उसकी कॉपी या क्लोनिंग हो जाती है. एज पर द आरबीआई गाइडलाइंस और एज पर द आरबीआई गाइडलाइंस 6 जुलाई 2017 इफ यू आर अ विक्टिम ऑफ अ एटीएम कार्ड क्लोनिंग देन इफ यू रिपोर्ट विद इन 3 डेज you will get 100% money refund. I again repeat, it's the only, the if there is a case, kisi ka mic on hai, mic off kar lijiye. There is only a one case where you are going to get 100% money refund and that is the case of ATM card cloning. Baki sare cases mein aapki galti hoti hai, money refund bank nahi karega. To ye ek bahut issue hai, jaise maine 3 days ka time bataya, always try, jab bhi aapke saath koi bhi cyber crime, irrespective of क्लोनिंग हो या कुछ भी हो, ट्राई टू रिपोर्ट एज सून एज पॉसिबल. जितनी जल्दी आप हो सके आप अपने बैंक को, अपने वॉलेट को और पुलिस को आप इसमें सूचित करें. ये बहुत ही लेमैन टिप मैं बोलूंगा, बट दिस इज द काइंड ऑफ अ नेग्लिजेंस व्हिच आई हैव सीन हैपनिंग अक्रॉस द स्ट्रीम. व्हेनेवर वी आर विथड्रॉइंग मनी फ्रॉम द एटीएम मशीन्स, वी नेवर चेक हु इज द ऑडियंस और हु इज द पर्सन स्टैंडिंग बिहाइंड अस. So always ask the other person to move out of that particular ATM complex. वो अपने टर्न के लिए बाहर वेट करें. Reason why I am saying is that that person can easily see your PIN number. वो आपका PIN number देख सकता है कि आप क्या PIN number ATM machine में आप डाल रहे हैं. Again, whenever you are typing on an ATM keypad, always ensure that you hide the keypad with your fingers or with your hand. Reason why I am saying so is that there could be a possibility where the criminal has installed a pinhole camera either on the top or on the sides of the ATM machine. So hamesha haath se aap jab bhi apna pin number dale to apne haath se keypad ko protect karke rakhe. Again, this is a concept which is generally not known to many people. The concept of CVV number. CVV stands for card verification value. जो आपने डेबिट कार्ड देखा होगा जिसे हम एटीएम कार्ड कहते हैं, उसके पीछे आप देखिएगा जो मैग्नेटिक स्ट्रिप होती है, बिलो दैट देयर इज अ 3-digit कोड दैट इज कॉल्ड कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू यानी कि CVV नंबर. ऑल द ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस दैट यू आर डूइंग, द लास्ट ऑथेंटिकेशन फैक्टर और द लास्ट ऑथेंटिकेशन चेक इज द CVV नंबर. तो हमेशा इंश्योर करें कि ये CVV नंबर इज अ सीक्रेट नंबर
But unfortunately, unlike the OTP, unlike the password, unlike the PIN number, or unlike any other number, this CVV number is printed on your debit card. तो इस चीज को हमेशा इंश्योर करें कि आप इस CVV number को किसी अनजान व्यक्ति को ना बताएं और इसको जितना हो सके हाइड करके रखें, क्योंकि CVV number से आपकी डायरेक्टली इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन भी हो सकती है और वहां पे कोई भी फैक्टर ऑथेंटिकेशन काम नहीं करता. तो CVV number का हमें ध्यान रखना है. ये कंसेप्ट है, इसे कहते हैं RFID स्कीमिंग इश्यू कहते हैं इसे, जिसे कहते हैं RFID मतलब रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन कार्ड्स. आजकल के जो नए डेबिट कार्ड आ रहे हैं उनमें एक वाईफाई सिंबल बनके आ रहा होगा. तो नॉर्मली जो हमारे जनरल ATM कार्ड्स होते हैं उनसे हम पैसा विड्रॉ करते हैं, पर आजकल नए कार्ड आ गए हैं जो रेडियो वेव्स पे काम करते हैं, उन्हें RFID कार्ड करते हैं, विच आर कॉन्टैक्टलेस कार्ड्स, यानी कि इन द प्रॉक्सिमिटी ऑफ 2 to 10 meters एनी क्रिमिनल कैन विड्रॉ मनी, कैन हैक योर कार्ड without you skimming that particular or without you swiping that particular card at any ATM machine or POS machine. yani ki contactless card hai jo radio waves pe chalta hai. aapko kya karna hai, irrespective of cards, never ever share your pin number, never ever share your OTP. ek trick main batata hu ki agar aapke paas RFID card hai jo wifi symbol aajkal naye ATM cards mein bane hue hain, aap dhyan se dekhiyega ki kya aapke ATM card mein wifi symbol hai. So you can wrap it in aluminium foil. जो हम खाने या रोटी को normally हम aluminium foil use करते हैं tiffin में, उसी aluminium से you can wrap your RFID card, क्योंकि aluminium as a element blocks the radio waves. साथ में market में आजकल RFID के लिए blocking wallets और sleeves Amazon, Flipkart पे आपको मिल जाएंगे. और साथ में if you find any time any suspicious transaction or activity, kindly report to your bank or wallet. Coming to the issue of PIN number, मैं हमेशा कहता हूँ कि always change your PIN number every 3 to 4 months. We need to keep updating a PIN number, जिससे कि हमारी खुद की security रहती है. ये एक बहुत बड़ा issue है मैं जो देखता हूँ normally, वो है customer care. हमें कभी कोई रात में 2 बजे 3 बजे आपके पैसे निकल गए, आपको message आया फोन पे, आप घबरा गए, आपके पास कस्टमर केयर नंबर है, तो व्हाट आर वी गोइंग टू डू, हम गूगल पे जाते हैं सर्च करते हैं. नेवर एवर डू दैट, नेवर एवर यूज एनी सर्च इंजन फॉर फाइंडिंग कस्टमर केयर नंबर. द रीजन व्हाई आई एम सेइंग इज दैट बिकॉज गूगल और एनी सर्च इंजन, दे हैव गॉट एन एल्गोरिथम, उनका एक प्रोग्राम होता है जिससे वो रिजल्ट फ्लैश होता है. क्रिमिनल क्या करता है, स्टार्टिंग के 3-4 रिजल्ट में ही अपना एक नंबर डाल देगा, आपको लगेगा यू आर गोइंग टू टॉक टू अ कस्टमर केयर नंबर. अनफॉर्चुनेटली वो एक क्रिमिनल का नंबर होता है और आपके साथ क्या हो जाती है, साइबर ठगी हो जाती है. तो कभी भी अगर आपको कोई कस्टमर केयर नंबर में मिलाना है तो ऑलवेज बैंक में जाके या ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप कस्टमर केयर नंबर को आप हमेशा सेफ रखिए फोन में, और नेवर एवर यूज एनी सर्च इंजन फॉर फाइंडिंग द कस्टमर केयर नंबर. मोबाइल फ्रॉड की बात करते हैं, बहुत ही बेसिक कंसेप्ट है जो कि लाइक मोस्ट ऑफ अस आर नॉट नोइंग, इवन आई वाज नॉट नोइंग, कि क्यूआर कोड स्कैन से, क्यूआर कोड स्कैनिंग इज डन फॉर सेंडिंग मनी. यू विल नेवर एवर रिसीव मनी बाय स्कैनिंग क्यूआर कोड. आई वुड रिपीट अगेन, क्यूआर कोड इज फॉर सेंडिंग मनी. यू विल नेवर एवर रिसीव मनी बाय स्कैनिंग क्यूआर कोड. तो इस चीज को ध्यान रखिए, अगर आपको कोई क्यूआर कोड भेज रहा है तो अगर आपने उसे स्कैन किया तो आप ही का लॉस होगा, आप ही का मनी डिटेक्ट होगा, आपको कभी भी पैसा नहीं मिलेगा. दिस इज अ फ्रॉड कॉल्ड केवाईसी फ्रॉड. केवाईसी स्टैंड्स फॉर नो योर कस्टमर, जो कि क्या होता है कि जब भी हम अपना बैंक खुलवाते हैं, खाता खुलवाते हैं, वॉलेट खाता खुलवाते हैं, तो हमें वो एक केवाईसी फॉर्म भरवाते हैं. आजकल क्या हो रहा है, लोगों को फोन आ रहे हैं कि आपकी मोबाइल नंबर की केवाईसी एक्सपायर कर गई, आपकी वॉलेट की केवाईसी एक्सपायर कर गई, आपके बैंक खाते की केवाईसी एक्सपायर करी, आपको एक लिंक भेजते हैं, आप लिंक पे क्लिक करते हैं और एक रिमोट एक्सेस सॉफ्टवेयर आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा, वो आपके फोन को हैक करेगा, फिर वो आपसे 2 रुपए 5 रुपए या 10 रुपए का कोई डमी फॉर्म भरवाएगा. आप वो डमी फॉर्म भरेंगे, ड्यूरिंग दैट पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन व्हेन यू आर डूइंग फॉर दैट पर्टिकुलर 2, 5 or 10 rupees you are in a way disclosing your bank details, kyunki that remote access software which has been installed in your phone or in your laptop, it is seeing, it is monitoring what data or what banking details you are entering for paying those 2, 5 or 10 rupees dummy form. aur theek 5 minute baad aapka account khali ho jayega. to kindly
never ever get trapped in this fake KYC scam. कोई भी आपको लिंक दे, कोई लिंक पे क्लिक नहीं करना है, कोई 2 रुपए 5 रुपए 10 रुपए का कोई ऑनलाइन फॉर्म इस टाइप से नहीं भरा जाता। हमेशा ऑफिशियल ब्रांच में जाइए या ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए फॉर गेटिंग मोर क्लैरिटी रिगार्डिंग केवाईसी और एनी फॉर्मेलिटीज। हमेशा अपने बैंक के साथ एक SMS अलर्ट नंबर रखिए, जिससे कि अगर आपके कभी पैसे डिडक्ट होते हैं तो यू शुड बी नोइंग कि आपके पैसे कब डिडक्ट हुए और आपको उसका एक मैसेज आ जाएगा। ये एक बहुत बड़ा फ्रॉड होता है OLX फ्रॉड का, क्विकर फॉर्म का। बहुत ही अच्छे प्लेटफॉर्म्स हैं, OLX क्विकर आर वेरी हेल्पफुल प्लेटफॉर्म। अनफॉर्चुनेटली सम क्रिमिनल्स आर मिसयूजिंग दिस प्लेटफॉर्म। आप कभी भी इन प्लेटफॉर्म से कोई सामान खरीद रहे हैं तो आप किसी आर्मी कैंटीन कार्ड या पुलिस कैंटीन कार्ड या किसी यूनिफॉर्म कैंटीन कार्ड की बातों में मत आइए। हमेशा फिजिकली वेरीफाई करिए गुड को। अगर वो सेम सिटी में सामान बेच रहा है तो आप उस जगह पर जाके फिजिकली वेरीफाई करें। इफ ही इज सेलिंग इन सम अदर सिटी, ask your friend, relative or any known person to go and physically check that. अगर तब भी नहीं होता तो 2-3 checks हैं हमारे, बहुत simple. You can ask that particular person कि अगर वो uniform में है तो uniform की photo, वो live photo capture करके दे। साथ में मैं कहूँगा कि geo tagging कराइए आप कि जिस city में है, for example आप देहरादून में है, वो आदमी जयपुर में बैठा है, तो आप उसको बोलिए कि आप जयपुर से फोटो खींच के भेजें और पीछे जयपुर में लिखा हो किसी दुकान के बोर्ड पे, रेलवे स्टेशन के बोर्ड पे, बस स्टैंड के स्टैंड पे। दैट विल शो दैट दैट पर्टिकुलर पर्सन इज इंडीड अ यूनिफॉर्म पर्सनल, इंडीड प्रेजेंट इन दैट पर्टिकुलर सिटी एंड इंडीड उसी डेट टाइम का एक फोटो है। तो अगेन ये एक जुगाड़ साइंस है, दिस इज नॉट अ फुल प्रूफ। सबसे अच्छा जो चीज होता है चेक करने का वो हमेशा होता है फिजिकल वेरिफिकेशन। तो हमेशा इन प्लेटफॉर्म पे आप सतर्क रहें बिफोर बाइंग और सेलिंग एनीथिंग। मैं कहूंगा ये कुछ एप्स हैं, नॉर्मली दीज एप्स आर वेरी नाइस एप्स, इनकी गलती नहीं है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, एनी डेस्क, क्विक सपोर्ट, एयर ड्रॉ, टीम व्यूअर, ये सब रिमोट एक्सेस एप्स हैं जो कि ट्रेनिंग देती हैं, बहुत ही अच्छी एप्स हैं। परंतु कुछ क्रिमिनल अगेन इन एप्स को मिसयूज करके क्या करते हैं, इन्हें इंस्टॉल करा के दे ट्राई टू गेट अ रिमोट एक्सेस कंट्रोल। तो अगेन इन एप्स ने अपनी पूरी सिक्योरिटी फीचर्स रखी है। देयर इज अ पॉपअप व्हिच सेज दैट योर सिस्टम विल बी रिमोट कंट्रोल बाय पर्टिकुलर पर्सन। तो हमेशा इंश्योर करना है कि अगर हम इन ऐप को यूज भी कर रहे हैं तो काइंडली चेक किस पर्पज के लिए कर रहे हैं, और अगर कोई क्रिमिनल इन ऐप्स को मिसयूज करता है तो हमेशा हमें परमिशन डिनाई कर देनी है। हमेशा अपने फोन के ऑपरेटिंग सिस्टम में से अपडेट रखिए, कोई भी वायरस कोई बग आएगा उससे हम फाइट कर सकते हैं अगर हमारा फोन सिस्टम अपडेटेड हो। बहुत सारे वॉलेट्स आजकल आ गए हैं, वी शुड ऑलवेज चेक द ऑथेंटिसिटी ऑफ द वॉलेट। हमारे बहुत सारे वॉलेट्स हैं, बहुत से लोग कहते हैं सर हाउ डू वी डिफरेंशिएट बिटवीन एन ऑथेंटिक वॉलेट एंड अ फेक वॉलेट। आई वुड से द डिफरेंस इज दैट फर्स्ट ऑफ ऑल व्हेनेवर वी आर इंस्टॉलिंग एनी वॉलेट काइंडली चेक द पर्पस कि उसको किसने बनाया है, व्हाट इज द यूटिलिटी। गूगल प्ले स्टोर में, एप्पल के ऐप स्टोर में पहले उस पर्टिकुलर वॉलेट या उस पर्टिकुलर ऐप के बारे में पढ़ लीजिए कि इसका पर्पस क्या है। फिर चेक द नंबर ऑफ डाउनलोड्स, अगर एक जेन्युइन ऐप होगी उसके डाउनलोड्स काफी लाखों में होंगे, एक फेक ऐप होगी उसके डाउनलोड्स 500,000 ही होंगे। चेक द फाइल साइज, एक जेन्युइन ऐप होगी वो थोड़ी भारी होगी, 30-40 KB की होगी, एक फेक ऐप होगी वो 3-4 KB की होगी। तो दीज आर अगेन ट्रिक्स टू जज वेदर पर्टिकुलर ऐप इज ऑथेंटिक या फेक, एक ऑथेंटिक है या एक फर्जी कोई ऐप है। तो हमें थोड़ा सा प्रेजेंस ऑफ माइंड हमेशा ध्यान रखना है कोई भी ऐप कोई भी वॉलेट को इंस्टॉल करने में, तो हमेशा ऐप वॉलेट को इंस्टॉल करने में हमेशा थोड़ा सा पेशेंस रखना है और ध्यान रखना है। हनी ट्रैपिंग का मतलब ये हुआ, हनी मींस मीठा, ट्रैपिंग मींस फंसाना, मीठा बोल के मैं किसी को अपने बातों में फंसा लूं। दिस नॉर्मली हैपेंस कि हम सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम में, फेसबुक पे अनजान लोगों से दोस्ती करते हैं, उस दोस्ती में हमारी मीठी मीठी बातें होती हैं, वो हमें ब्रेन वॉश करता है, हमारी कोई पर्सनल फोटो, पर्सनल वीडियो या हमारी कोई भी प्रोफेशनल सीक्रेट हमसे ले लेता है और फिर हमें ब्लैकमेल करता है। ब्लैकमेल में क्या करेगा, वो हमसे मनी मांगेगा, हमें डिफेम करने की कोशिश करेगा। तो इसके लिए हमेशा ध्यान रखिए कि नेवर एवर फॉल इनटू सच ट्रैप्स और ऐसे लोगों से आप दूर रहें। KBC लॉटरी का बहुत बड़ा फ्रॉड है, हमें हमेशा कोशिश करनी है कि समाज में जो गरीब लोग हैं, जो उतने संपन्न नहीं है, जो नीडी लोग हैं, उन्हें हम समझाएं कि कोई भी KBC लॉटरी नहीं है, कोई भी व्हाट्सएप लॉटरी नहीं है, कोई भी जैकपॉट नहीं है, किसी भी प्रकार का लॉटरी या कोई जीवन में शॉर्टकट नहीं होता पैसा कमाने का। तो अगर कोई आपको लालच दे रहा है, कोई प्रलोभन दे रहा है, somebody is luring you into some fake lottery or offers, jackpots,
काइंडली ऐसे लोगों को रिपोर्ट करें और ब्लॉक करें। अब आते हैं सोशल मीडिया फ्रॉड्स पे, फिशिंग की बात करते हैं। फिशिंग का मतलब होता है क्लिकबेट। क्लिकबेट का मतलब क्या हुआ कि मैंने मछली को दाना डाला और मछली मेरे कांटे में फंस गई। What do I mean by that? I simply mean that I can send you a dummy link. I can send you a phishing link through SMS, through WhatsApp, through social media messenger, through email or through any medium. आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे and I can hack your system. और criminal can hack your system. और can compromise your system. So हमें कोई भी लिंक हो, whether it is being sent by a stranger or by some unknown person or by some known person. कोई आपका दोस्त हो, कोई परिचित हो, कोई relative हो, कोई stranger हो, कोई भी आपका हो, never ever share and never ever click upon any link. Always, what you are going to do is that you are going to visit the official website and check if there is some इस प्रकार की जो भी information आपको link से मिली थी, क्या सच में ऐसी कोई information वहाँ पे है कि वायरल पोस्ट है। आजकल सोशल मीडिया पर सब लोग एक्टिव हैं, लोग क्या करते हैं, कोई भी सोशल मीडिया की पोस्ट जो है, वीडियो है, हम शेयर कर देते हैं। हमेशा ध्यान रखना चाहिए, वी बिकम अ पार्टी टू दैट पर्टिकुलर क्राइम। कोई भी ऑफिशियल गवर्नमेंट का ऑर्डर हो, डिपार्टमेंट का ऑर्डर हो, सर्कुलर हो, नोटिफिकेशन हो, कोई भी चीज हो, हमेशा उसे वेरीफाई करें। दूसरी चीज है, कोई भी सोशल मीडिया पे अगर आपको कोई पोस्ट दिख रही है विच इज क्रिएटिंग रिलीजियस, कम्युनल, कास्ट, क्रीड, सेक्स, प्लेस ऑफ बर्थ, कलर, कोई भी डिस्क्रिमिनेटरी फैक्टर पे अगर कोई हेट्रेड पैदा कर रहा है या इनडिफरेंस क्रिएट कर रहा है, तो ऐसे लोगों को हमें रिपोर्ट करना है, ब्लॉक करना है। अगर हमने कोई ऐसी पोस्ट को शेयर किया तो हम क्रिमिनल के पार्टी बन जाते हैं और हम भी क्राइम के पार्ट बन जाएंगे। तो हमेशा कोई भी ऐसी पोस्ट को हमें बिल्कुल भी इंकरेज नहीं करना है, उन्हें रिपोर्ट करना है और ब्लॉक करना है। फेसबुक में हमारे क्या है, इंस्टाग्राम पे क्या है, आजकल जनरेशन बहुत ज्यादा इंस्टाग्राम पे एक्टिव है, फेसबुक पे एक्टिव है। वी मस्ट ऑलवेज इंश्योर कि वी नेवर बीफ्रेंड एनी स्ट्रेंजर ऑन सच प्लेटफॉर्म्स। रीजन मैं क्यों क्या कह रहा हूँ, पहली चीज क्या है, फेक प्रोफाइल बन जाती है आजकल। कारण यही है कि हम लोग अपने फेसबुक और इंस्टाग्राम प्रोफाइल्स को लॉक कर सकते हैं, अनफॉर्चुनेटली हम लॉक नहीं करते और हम किसी भी अनजान लोगों से दोस्ती कर लेते हैं। अब जैसे ही हमारी जो लॉक प्रोफाइल थी या अनलॉक प्रोफाइल, कैसी है प्रोफाइल है, हमने किसी की फ्रेंड रिक्वेस्ट या फॉलो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करी, उसी समय हमारी प्रोफाइल की जो भी पर्सनल फोटोज हैं, वीडियोज हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन है, व्हाट डू आई लाइक, व्हाट डू आई शेयर, सब कुछ जो है उस स्ट्रेंजर या जो भी हमने है उसको सामने दिख जाएगा। उससे क्या होगा, ही कैन डिफेस अस, हमें स्टॉकिंग कर सकता है रात में, हमें एक्सट्रॉशन कर सकता है, पैसे मांग सकता है, और अबव द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज आवर प्राइवेसी गेट्स ब्रीच्ड। तो हमें किसी भी अनजान लोगों से जस्ट फॉर द सेक ऑफ गेटिंग मोर लाइक्स, मोर कमेंट्स, मोर शेयर्स, हमें अननेसेसरी अपनी फ्रेंड लिस्ट या फॉलो रिक्वेस्ट नहीं इंक्रीज करनी। हमेशा अलग अलग आपके जो भी आपके सोशल मीडिया होते हैं, पासवर्ड होते हैं, उन्हें हमसे चेंज करिए। यू शुड हैव डिफरेंट पासवर्ड्स फॉर डिफरेंट प्लेटफॉर्म, बैंकिंग पासवर्ड अलग, ट्विटर अलग, फेसबुक अलग, इंस्टाग्राम अलग, जीमेल अलग, सारे पासवर्ड आपके हमेशा अलग होने चाहिए। कैसे पासवर्ड बनाते हैं, यू शुड ऑलवेज हैव अ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड ऑफ मिनिमम 8-10 कैरेक्टर्स। क्या क्या होंगे, स्मॉल अल्फाबेट होगा, कैपिटल अल्फाबेट होगा, नंबर्स होगा, स्पेशल कैरेक्टर्स या अल्फान्यूमेरिक होंगे। ऑलवेज हैव दीज फोर एलिमेंट्स इन योर पासवर्ड एंड मिनिमम 10 कैरेक्टर्स या 8 कैरेक्टर्स का आपका पासवर्ड होगा तो देयर इज अ वेरी लो पॉसिबिलिटी ऑफ यू बीइंग हैक्ड। कंप्यूटर रिलेटेड फ्रॉड में बोलूंगा, दिस इज अ वेरी सीरियस क्राइम, दिस इज अ नॉन बेलेबल ऑफेंस, इसमें बेल नहीं मिलती, वो है पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखना। भारत में किसी भी प्रकार का पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखना, शेयर करना, अपलोड करना, ट्रांसमिट करना, ये सारा अपराध है। अगर आपने चाइल्ड पोर्नोग्राफिक वीडियो अगर आपने ब्राउज भी कर ली गूगल पे, आप जेल चले जाएंगे। दिस इज अ फैक्ट, जो ये मैंने डेटा लिखा है, थोड़ा सा पुराना डेटा लिखा है। करंटली आई विल अपडेट यू दैट इन द स्टेट ऑफ उत्तराखंड 52 FIRs हैव बीन रजिस्टर्ड, 52 क्रिमिनल केसेस रजिस्टर हो चुके हैं अगेंस्ट पीपल हु हैव वॉच्ड पॉर्न कंटेंट, हु आर अपलोडेड पॉर्न कंटेंट। एंड अगेन रिपीटिंग, इसको बहुत सीरियसली लीजिए, क्योंकि लोग कहते हैं ये पॉर्न कंटेंट देखने से किसी को क्या पता चलेगा। वी आर सीक्रेटली मॉनिटरिंग कि जो पॉर्न कंटेंट देख रहा है उनके खिलाफ क्रिमिनल केसेस होते हैं, बाद में वो माफी मांगते हैं कि सर हमें नहीं मालूम था कि पॉर्न कंटेंट देखना, अपलोड करना अपराध है। काइंडली ऐसा ना करें, बिकॉज
there is a golden line in law. Ignorance of law is no excuse. I again repeat, ignorance of law is no excuse. बाद में कोई आदमी दुखी होकर यह बोलेगा कि मुझे नहीं मालूम था कौन कंटेंट देखना अपराध है, ये कोई एक्सक्यूज नहीं कोर्ट मानता, ये कोई एक्सक्यूज कोई भी जज नहीं मानेगा, आपको जेल हो जाएगी। तो काइंडली पॉर्न कंटेंट को मत देखिए, पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखना इज अ वेरी वेरी सीरियस साइबर क्राइम और इसमें बेल भी नहीं होती। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से आप लोग इंश्योर करें कि आपको ऐसे वेबसाइट्स को रिपोर्ट करना है, ऐसे वीडियोस को रिपोर्ट करना है। हमेशा अपना कंप्यूटर में एक एंटीवायरस रखिए जो कि आपको हमेशा किसी प्रकार के बग्स और वायरस से बचाएगा। जो भी आप वेबसाइट्स यूज करते हैं उसमें अगर आपका HTTPS लिखा हुआ है आगे, दैट मींस इट्स अ सिक्योर वेबसाइट। अगर HTTP लिखा है, HTTPS और HTTP, S का अंतर है, S का मतलब होता है सिक्योर। So the level of trust should always be more on HTTPS website compared to HTTP sites. मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हम लोग बहुत बार पूछते हैं क्या genuine site है कौन fake site है, तो always you should know कि HTTP site may not be a fake site. HTTP site भी genuine site हो सकती है, but compared to HTTPS, my level of trust would be more on HTTPS websites. इसके अलावा हमारे बहुत सारे स्पैम मेल्स आती हैं, हमेशा हमारे जो मेल पे स्पैम मेल्स आती हैं उन्हें हमें देख लेना चाहिए किस किस प्रकार की मेल्स आ रही हैं। तो थोड़ा सा हमें जब भी चेक करें स्पैम मेल्स, हम उन मेल्स को मत खोलें क्योंकि उनमें बहुत सारे फिशिंग लिंक्स भी होते हैं। तो वी शुड अवॉइड सच स्पैम मेल्स, इन्हें हमें फिल्टर करके ट्रैश में भेजते रहना चाहिए। मैंने फेक जेन्युइन वेबसाइट बता दिया आपको कि HTTPS इज अ जेन्युइन वेबसाइट, HTTP मे बी अ फेक वेबसाइट और अ जेन्युइन वेबसाइट, कोई भी इसमें कोई एज सच कोई वॉटर टाइट कंपार्टमेंट नहीं है। एंटीवायरस हमेशा रखिए आप अपने जो भी कंप्यूटर आप इस्तेमाल करते हैं। दिस वाज रिगार्डिंग जनरल साइबर क्राइम। नाउ कमिंग टू द अदर पार्ट ऑफ द प्रेजेंटेशन व्हिच इज रिलेटेड टू कंप्यूटर साइबर क्राइम रिलेटेड टू वुमेन एंड चाइल्ड। इसकी भी शॉर्ट प्रेजेंटेशन आपको मैं जल्दी बता देता हूँ। ये मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, अभी थोड़ा सा मैं वुमेन और चाइल्ड स्पेसिफिक पे ज्यादा आऊंगा। ये मैं देखा आजकल बहुत सारे चैलेंज आ रहे हैं, कपल चैलेंज आ रहा है, साड़ी चैलेंज आ रहा है, लोग अपनी फोटो डाल रहे हैं, फिर कोई भी दुनिया भर का कुछ चैलेंज आ जाता है। काइंडली इंश्योर जो आप फोटो एज अ चैलेंज आप डालते हो ना अपनी वाइफ के साथ साड़ी में फोटो, या कोई भी चैलेंज आएगा आप में फोटो अपलोड कर दोगे, हैव यू एवर चेक दैट व्हाट इज द ऑडियंस और हु आर द पीपल हु कैन चेक योर फोटोज, हु कैन सी योर फोटोज? अगर आपकी ये फोटो जो आप पब्लिक कर रहे हो उसमें कोई भी क्रिमिनल या कोई भी ऐसा एलिमेंट हुआ, वो आप ही की फोटो को मॉर्फ करके डिफेस करके मिसयूज कर लेगा। तो हमेशा जब भी आप कोई चैलेंज हो या कोई भी आप पर्सनल फोटो आप सोशल मीडिया पे अपलोड करते हैं, काइंडली चेक उसकी ऑडियंस या प्राइवेसी मेरी क्या है। बहुत सारे मैंने देखे हैं जो मैं इसको शॉर्ट में बोलूंगा, आजकल बच्चे गेमिंग करते हैं, बच्चों का ब्रेन वॉश हो आता है, आजकल सेक्स टॉर्शन हो रहा है, साइबर ब्लैकमेलिंग हो रही है, साइबर एक्सटॉर्शन हो रहा है, साइबर मोलेस्टेशन है, प्राइवेसी ब्रीच, ट्रॉलिंग, हैकिंग, डेटिंग ऐप्स पे फ्रॉड हो रहा है, फेक सोशल मीडिया अकाउंट्स बन रहे हैं, किसी की वीडियो फोटो बन जाना, बच्चों को सेक्सुअली अब्यूज, साइबर बुलिंग करना, ऐसे इलीगल कंटेंट या पॉर्न कंटेंट का एक्सपोजर होना, चाइल्ड पोर्नोग्राफी, रिवेंज पॉर्न, रेप, गैंग रेप के वीडियोस, या कोई भी ऐसी पोस्ट विच आउटरेजेस द मॉडेस्टी ऑफ अ वुमेन, किसी स्त्री की लज्जा भंग करना, इस प्रकार के बहुत सारे वुमेन और चाइल्ड स्पेसिफिक साइबर क्राइम हम लोग देख रहे हैं जिनमें हमें कुछ सेफ्टी फीचर्स रखने चाहिए। मैंने गेमिंग की बात करी, 2017 में एक गेम आया था ब्लू व्हेल चैलेंज गेम, बच्चों का ऐसा ब्रेन वॉश करा कि बच्चों ने अपने को ही गेम खेलते खेलते हार्म करना शुरू कर दिया। उनको टास्क मिलते थे कि आज आपने आपको ये करो वो करो, कुछ बच्चों ने सुसाइड कर ली, कुछ बच्चों ने अपने आप को ब्लेड से काट लिया, किसी ने अपना नुकसान पहुंचा दिया। कृपया करके बच्चों पर नजर रखिए कि कोई भी इस प्रकार के गेम के ब्रेन वॉश ना हो और चक्कर में ना पड़े। ये देख रहे हैं आप जिस प्रकार से दुनिया भर के गेम आ गए हैं, जो मैं आपको स्लाइड्स दिख रही होंगी, लोगों को टास्क मिलता है और लोग इतना ज्यादा गेम खेल के, स्पेशली जो छोटे बच्चे हैं वो इतना ज्यादा उनका एग्रेसिव नेचर हो जाता है, वायलेंट हो जाते हैं। रीजन क्या है? इन गेम्स से बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है बच्चों पे। तो हमें देखना है कि जो हमारे यंगर सिबलिंग्स हैं, ब्रदर सिस्टर्स हैं या बच्चे हैं, वो थोड़ा सा लैपटॉप या गेमिंग से दूर रहें। आजकल
बच्चों को क्या है ऑनलाइन सेल ऑफ नारकोटिक्स दिख रही है, आजकल दुनिया भर की वेबसाइट्स आ गई उसमें ड्रग्स की सूचना हमको मिल जा रही है, तो बच्चों को उनसे एक्सपोजर हो रहा है, बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट होता है बच्चों के माइंडसेट पे। तो नारकोटिक्स से भी दूर रहना है कि बच्चे जो वेबसाइट्स जहां जाते हैं वहां पे आप एडल्ट फिल्टर लगाइए, पैरेंटल कंट्रोल डालिए, जिससे कि कोई भी इलीगल कंटेंट बच्चों को सामने ना दिखे। जो मैंने बात करी पैरेंटल, यूट्यूब पे पैरेंटल कंट्रोल है, वैसे दुनिया भर की वेबसाइट्स में आपके अलग अलग कंट्रोल है जिससे आप बच्चों को नजर रख सकते हैं। हम लोग अपनी आईडी कार्ड को, जिससे आजकल कोरोना में टीका लगा लगी वैक्सीन लगी, लोगों ने अपना जो वैक्सीनेशन कार्ड है वो सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया। क्या आपने कभी सोचा कि जो आप अपना वैक्सीनेशन कार्ड या आईडी कार्ड कोई भी अपलोड करते हो आपकी पर्सनल डिटेल उसमें लिखी रहती है, क्रिमिनल उसी पर्सनल डिटेल से यूज करके आपके परिचित को फोन करेगा, वो आपकी डिटेल बताएगा उसको कि आपका नाम ये है, आपके पिताजी आपके माताजी का नाम ये है, आपका पता ये है, आपका फला फला ये है, एंड ही विल विन ओवर योर ट्रस्ट, विन ओवर द ट्रस्ट ऑफ योर रिलेटिव। तो आप क्यों अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन, अपनी आईडी कार्ड्स को आप सोशल मीडिया पे अपलोड करते हैं? तो कृपया करके इस चीज को ध्यान रखिए, नेवर एवर अपलोड योर पर्सनल और एनी पर्टिकुलर आईडी क्रेडेंशियल्स ऑन एनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, वरना आप ही कहीं ना कहीं फेक प्रोफाइल के शिकार हो जाएंगे। सेक्स चैटिंग बहुत एक बड़ा इशू आ गया है कि जिसमें कोई भी फेक प्रोफाइल जो है आपसे वल्गर या कोई भी सेक्स रिलेटेड कोई भी अब्यूसिव कुछ भी बातें कर सकते हैं और फिर वो आप ही मिसयूज करेगा आपके अगेंस्ट उसका स्क्रीनशॉट लेके। तो आपको इस प्रकार की कोई भी बात नहीं करनी, कोई भी ऑडियो वीडियो नहीं बनवाना जिससे कि बाद में किसी का भी ब्लैकमेलिंग हो जाए। साइबर ब्लैकमेलिंग यही है कि वो एक फेक प्रोफाइल बना करके आपके कोई भी आपत्तिजनक फोटो वीडियो, आजकल बहुत ज्यादा ट्रेंड चल रहा है कि मैं देख रहा हूँ आए दिन लोग रिपोर्ट कर रहे हैं कि पर्टिकुलर की वीडियो बन गई और वो कहता है वीडियो बनी मेरे को नहीं मालूम था, सामने वाले ने तो फेक प्रोफाइल बना ली मुझे नहीं मालूम था। तो व्हाई आर वी अलाउइंग एनीवन टू मेक एनी सच वीडियो या आपसे कोई आपके चैट को सिक्योर किया जाए? तो वी शुड ऑलवेज इंश्योर कि हम किसी भी प्रकार से ऐसा कोई एंगेजमेंट सोशल मीडिया पे ना करें। साइबर एक्सट्रॉशन यही है, वो आपके वीडियो आपको ब्लैकमेल करके आपसे पैसे मांगेगा, आपकी उसी वीडियो आपकी उसी सेक्स चैट को लेके पैसे मांगेगा। तो वी शुड ऑलवेज इंश्योर कि आप इस प्रकार के चक्कर में या ब्लैकमेलिंग एक्सट्रॉशन के शिकार ना हो। साइबर मोलेस्टेशन है, छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको लालच दिया जाता है जो मैंने आपको एक फोटो दिखा रहे हैं और फिर उन बच्चों का ब्रेन वॉश किया जाता है, उनको परेशान किया जाता है। तो हमेशा ध्यान रखें कि छोटे बच्चे जो आजकल ऑनलाइन एक्टिविटी कर रहे हैं उनकी दोस्ती किससे हो रही है, आप ऐसे लोगों से बच्चों को बचाएं वरना वो बच्चों को कहीं ना कहीं उनका ब्रेन वॉश करेंगे। फेसबुक प्राइवेसी ब्रीच बता चुका हूं आपको मैं कि अनजान लोगों से फेसबुक इंस्टाग्राम ट्विटर या कहीं पे भी आप दोस्ती ना करें क्योंकि ये लोग फेक प्रोफाइल हो सकती है, क्रिमिनल हो सकता है और आपके डेटा को ही आपके अगेंस्ट यूज किया जा सकता है। ट्रोलिंग एक बहुत बड़ा इशू है, आजकल मैं देख रहा हूँ हेट मैसेजेस बहुत चल रहे हैं, स्पेशली ट्विटर पर देख रहा हूँ मैं, लोग एक दूसरे को ट्रोल करते हैं, बहुत से लोग परेशान भी हो जाते हैं, अब्यूसिव मैसेज आते हैं। तो वी शुड ऑलवेज रिपोर्ट एंड ब्लॉक सच ट्रॉल्स, उनका काम ही है। बहुत सारे बॉट्स होते हैं, कंप्यूटर रिलेटेड प्रोग्राम्स होते हैं जो कि एक इंडिविजुअल नहीं है, वो एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो कि सिर्फ उसे रैंडमली लोगों को अब्यूज या कोई भी एक प्रोपागेंडा है वो स्प्रेड कर रहा है। तो हमें ऐसे को रिपोर्ट और ब्लॉक करना है। साइबर एक्सट्रीमिज्म है, अगेन जो मैंने बोला कि बच्चे बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो रहे हैं, रीजन बिंग उनका जो ऑनलाइन कंटेंट से उनका जो एक्सपोजर हो रहा है, तो बच्चों का नेचर भी उतना ज्यादा एक्सट्रीम होता जा रहा है क्योंकि वो इतने मर्डर के वीडियोज, नारकोटिक्स के वीडियोस, लड़ाई झगड़े के वीडियोस और इन सब वायलेंस की वीडियो देखते हैं, तो कहीं ना कहीं इट इंपैक्ट्स द साइकोलॉजी ऑफ अ स्मॉल चाइल्ड। ये मैंने आपको बोला कि कोई प्रकार का फिशिंग लिंक आपको क्लिक नहीं करना है, वीक पासवर्ड्स अगर आपके हैं तो अपना हमेशा पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, कोई भी आपको SMS आ रहा है तो हमेशा SMS को चेक कर लें, कोई भी अनजान आपको लिंक आता है SMS पे तो कृपया करके क्लिक ना करें। डेटिंग एप्स पर आजकल बहुत फ्रॉड हो रहा है, लोग आजकल डेटिंग एप्स पर जा रहे हैं वहां दोस्ती कर ले रहे हैं, तो आपको किसी भी अनजान पुरुष या महिला से डेटिंग ऐप पर आपको दोस्ती ना करके कोई भी अपनी व्यक्तिगत डिटेल्स शेयर नहीं करनी है। फेक एप्स आ गई हैं आजकल, बहुत सारी फेक आईडीज बन रही हैं, हमेशा ध्यान रखना है कि आपको आपकी प्राइवेसी हो क्योंकि वो मनी डिमांड करेगा, ब्लैकमेल करेगा, बुलिंग करेगा, मॉर्फिंग करेगा, हमेशा फेक आईडीज जो है आपको तुरंत रिपोर्ट और ब्लॉक करना है और हमेशा प्राइवेसी आपको अपनी ब्लॉक करके रखनी है, लॉक करके रखनी है, whether it is follow request on Instagram or Facebook request on Facebook। ये जो मैंने बात बोली कि किसी भी लड़के लड़की की अगर कोई वीडियो बन जाती है उसने कैप्चर करा ली, तो अगेन आपको
इस टाइप से लोगों से बचना है और ज्यादा से ज्यादा लोगों की रिपोर्टिंग करनी है। ये रिवेंज पोर्न आजकल बहुत ज्यादा हो गया है, लोगों के वीडियो को ही उनके अगेंस्ट यूज किया जाता है, तो इसमें भी अगेन आपको रिपोर्ट और ब्लॉक करना है। हमारे जो मैंने बोला चाइल्ड पोर्नोग्राफी में आपको मैंने जो सेक्शन खोली है, दिस इज सेक्शन 67 भी रिलेटेड टू चाइल्ड पोर्न, आप देख सकते हैं बहुत ही हार्ड ये सेक्शन है और इसमें देयर इज नो एक्सक्यूज अगर कोई चाइल्ड पोर्न या पोर्नोग्राफिक वीडियो शेयर कर रहा है, ट्रांसमिट कर रहा है, तो इट्स अ नॉन अवेलेबल ऑफेंस, बहुत ही बड़ी धारा है और इसमें कोई भी एक्सक्यूज नहीं है, सो इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज। हाउ टू रिपोर्ट, हमेशा आपको रिपोर्ट करने के लिए किसी के साथ कोई वुमेन चाइल्ड के साथ कोई मैटर आता है, सबसे पहले हमेशा आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेते वक्त आप हमेशा उसका यूआरएल या एड्रेस बार नोट कर लीजिए या उसका स्क्रीनशॉट में रखिए कि जिस यूआरएल और एड्रेस बार से वो आया है वहां स्क्रीनशॉट में आपका रिफ्लेक्ट होना चाहिए कि इस यूआरएल इस एड्रेस बार में ये कंटेंट आया। हमेशा एक हिस्ट्री प्रिजर्व करके रखिए, सबके स्क्रीनशॉट रखिए और अगर किसी ने आपको फोन किया है व्हाट्सएप पे या नॉर्मल फोन पे तो उसकी रिकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं कि आपको इस टाइप से हैरेस किया जा रहा है। व्हेन इट कम्स टू रिपोर्टिंग ऑफ साइबर क्राइम, एज यू कैन सी देयर इज अ वेबसाइट कॉल्ड www.cybercrime.gov.in जो मैंने ऊपर यूआरएल लिखा है, आप इस वेबसाइट पर जाके आप घर बैठे आप कोई भी साइबर क्राइम हो उसको आप रिपोर्ट कर सकते हैं। आई अगेन रिपीट, यू कैन रिपोर्ट एनोनिमसली भी कर सकते हैं या फिर आप नॉर्मली भी कंप्लेन कर सकते हैं रिपोर्ट। तो इसमें देर आर टू ऑप्शंस ऑफ रिपोर्टिंग, यू कैन रिपोर्ट वुमेन एंड चाइल्ड मैटर एज वेल एज यू कैन रिपोर्ट अदर साइबर क्राइम। अदर साइबर क्राइम में सारे ही मामले हैं, किसी की आईडी हैक हो गई, किसी के पैसे निकल गए, किसी को किसी ने अब्यूज कर दिया, तो ये सारे मामले आप अदर साइबर क्राइम में रिपोर्ट कर सकते हैं। अगेन यू कैन ऑल्सो विजिट द साइबर थाना इन देहरादून, जो यहाँ का साइबर थाना है देहरादून, इसकी मेल आईडी आप लिख सकते हैं CCPS जो आपके सामने दिख रहा होगा CCPS.DEH@uttarakhandpolice.uk.gov.in। आई वुड रिपीट CCPS.DEH@uttarakhandpolice.uk.gov.in। Kindly mind the spelling of Uttarakhand. It is UTTARA. Maximum लोग UTTRA लिख देते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आप साथ में Facebook पेज है साइबर थाने का, आप वहां जा सकते हैं। You have to go to your Facebook, जो भी आपका ब्राउजर है वहां पे आप लिखिए साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन उत्तराखंड, आपको हमारा पेज खुलेगा, आप उस पेज पे जाइए, हमारे पेज को आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, तो ज्यादा से ज्यादा हम लोग वहां पे अवेयरनेस कोशिश करते हैं, तो वहां से आपको पर डे आपको अवेयरनेस टिप्स मिलती रहेंगी। अपार्ट फ्रॉम दैट एक थाने का नंबर है 01352655900, आप यहां पे रिपोर्ट कर सकते हैं 01352655900। इसके अलावा रिसेंटली ऑनरेबल सीएम सर उत्तराखंड के जो हैं और डीजीपी सर, उनके द्वारा एक हेल्पलाइन नंबर, फाइनेंशियल हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया गया था जो कि है फाइनेंशियल साइबर फ्रॉड। अगर किसी के पैसे निकल गए तो आपको 155-260 पे फोन करना है। आई वुड रिपीट 155-260। आप इस नंबर पे अगर आपके पैसे निकल गए हैं तो आप फाइनेंशियल साइबर क्राइम को रिपोर्ट कर सकते हैं। तो दिस वॉज रिगार्डिंग साइबर क्राइम जो वुमेन एंड चाइल्ड हो गया या फिर आपका अदर साइबर क्राइम जो हो गया। नाउ दिस वॉज रिगार्डिंग माई प्रेजेंटेशन। अब आपको कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है तो आप अपनी शेयर कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। Thank you very much, sir, for the time and effort you took to share your thoughts and experiences. I believe we can benefit immediately from the methods you suggested. Thank you for acknowledging us with all the kind. Now, I would like to request Ms. Preeti to kindly take over for the Q&A session. Am I audible? Yes, ma'am. Push it, push it. Very pleasant good afternoon to sir and everyone. Thank you for giving me such opportunity. So I would like to ask some questions about the cyber crime. Already, yes sir. Sir, one question is from Ria Rajput that she was using her FV ID after a long period of time. Then she checked her privacy. Then her number is changed. Then she tried to change her number, but nothing happens. Then she, her Gmail number is also changed.
after 2 days, she complained in cybercrime department, but nothing happened yet. So can you please answer? Okay, fine. देखिए दो चीजें हैं, मैं दोनों चीजें address कर लेता हूँ. पहली चीज है कि जो आपका Facebook आपने बताया कि जो मैडम का मैम का जो Facebook ID में जो मोबाइल नंबर है वो चेंज हो गया है. तो अगर if she is able to access her Facebook, अगर वो एक्सेस कर पा रहे हैं तो वो वहां पर सेटिंग्स में जाके आप मोबाइल नंबर को अपडेट कर सकते हैं. नॉर्मली जो जहां तक मैं समझ रहा हूँ वो फेसबुक एक्सेस नहीं कर पा रहे होंगे, तो फिर उसमें क्या है कि उसमें रिकवरी फोन नंबर और रिकवरी मेल आईडी होती है. तो पहले वहां पे चेंज करने की कोशिश करें. अब सबसे पहली चीज आती है रिकवरी मेल आईडी भी, अगर आपकी चेंज हो गई है उसमें भी मोबाइल नंबर आप एक्सेस नहीं कर पा रहे हो, तो अगेन उसमें भी ऑप्शन होते हैं कि सेकेंडरी मेल आईडी होती है और मोबाइल नंबर होता है जिसके माध्यम से यू कैन चेंज योर क्रेडेंशियल्स ऑफ योर ईमेल आईडी. सो नॉर्मली दिस इज अ वेरी कॉमन इंस्टेंस व्हिच आई हैव सीन इज दैट कि criminal is first changing the credentials of email ID and then he or she is changing the credentials of Facebook. So, सबसे पहले आपको you have to change the credentials of email and then you have to change the credentials of Facebook. इसके बावजूद अगर आपका नहीं हो पा रहा है in case, then I would request to write an application कि हम आपका email ही बंद करा देंगे. We will ask Gmail to delete all the data, all the records of your particular mail ID और हम आपका Gmail ही lock करा देते हैं. तो ये अब क्योंकि दिस इज लास्ट रिसोर्ट, क्योंकि जो भी रिकवरी मेल आईडी है, रिकवरी मोबाइल नंबर, आई कैन सी चैट में उन्होंने लिखा है कि आई हैव ट्राइड एवरीथिंग. ओके फाइन, अगर आपने सब कुछ ट्राई कर लिया है तो कोई बात नहीं. अगर कोई आपका रिकवर नहीं हो पा रहा फेसबुक और क्या नाम है ईमेल, तो आप हमें एक लेटर लिखिएगा रिगार्डिंग द जीमेल, जो भी आपका ब्राउजर आप यूज कर, ब्राउजर इन द सेंस जो भी आप मेल आईडी यूज करते हो, मेल प्रोवाइडर यूज करते हो, आप उसके रिगार्डिंग आप हमें मेल कर दो, हम पर्टिकुलर मेल को बंद करा देंगे. As far as Facebook ID is concerned, Facebook ID में what you have to do is that जो भी आपकी Facebook ID है, you have to ask your 20 friends, जो भी आपके 20 friends हैं, वो आपकी ID को report और block करें, तो automatically Facebook will shut down your ID. तो कोशिश ये होती है कि normally whenever there is a case instance of a fake Facebook ID, what we also do is that we issue a legal notice to Facebook. But normally it takes some time. तो हम लोग manually क्या करते हैं कि normally हमारा 20-30 लोग हमारा group है, हम तुरंत उस particular Facebook ID को हम report करते हैं, manually report करते हैं, public भी report कर सकती है, जितनी ज्यादा reporting public करेगी उतनी जल्दी Facebook ID को down कर देता है. So that is regarding shutting down your Facebook ID. Email का मैं check करा लूंगा, आप मुझे बता देना किस नाम से complaint है. तो आई विल आस्क माई स्टाफ टू रीचेक द कम्प्लेन. की कभी कभी बहुत बार क्या होता है कम्प्लेनेंट साइबर सेल डिस्ट्रिक्ट जाता है. आई एम टॉकिंग अबाउट, क्योंकि मैं साइबर थाना देहरादून देखता हूँ, साइबर थाना गढ़वाल रेंज देखता हूँ, तो इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू कमेंट कि आपने कम्प्लेन कहाँ दी है. नॉर्मली ऐसा होता तो नहीं है, बट हो सकता है मे बी कोई कम्प्लेन मिस हो गई हो या कुछ ऐसा इशू आया हो कि रिस्पॉन्स ना आया हो. तो अब मुझे आप नाम बता देना और आपको जो मैंने मेल आई डी दी है आप मेल आई डी पे फिर से कम्प्लेन डाल दो एक बार ना. तो आई विल आस्क माय स्टाफ कि एक बार आपकी कंप्लेंट को थोड़ा प्रायोरिटी पे देख लें. गुड आफ्टरनून सर. जो मोबाइल हम यूट्यूब पे भी देखते हैं जब ऐड आते हैं सर, जो हम यूट्यूब में देखते हैं धनी ऐप, ये सारे ऐप भी फ्रॉड हो सकते हैं क्या? क्या चीज यूट्यूब पे क्या देखते हैं आप सर? जब हम यूट्यूब में कुछ वीडियो देखते हैं तो बीच में ऐड आते हैं जैसे धनी ऐप, रोजधन ऐप, तो ये भी क्या फ्रॉड हो सकते हैं? मैम देखिए इसमें दो चीजें हैं. पहली चीज जो आपने बोली कि ऐड आता है यूट्यूब पे जो ऐड आता है उसमें बहुत प्रकार के ऐड्स आते हैं. दैट इज अ पेड सर्विस. एक्चुअली क्या होता है कि आजकल जो युवा है, यूथ है और पुराने लोग भी हैं, वो आजकल बहुत सारे अपने चैनल्स बना रहे हैं, वीडियोज अपलोड करते हैं. तो अब यूट्यूब इज हैज बिकम अ मोड ऑफ अर्निंग, जिसमें क्या हो रहा है कि इफ योर चैनल इज प्रमोटेड, If you get, उसमें मुझे मालूम नहीं है कितने हजार दो हजार सब्सक्राइबर चाहिए और आपके शायद 40,000 आवर होने चाहिए कि आपको यूट्यूब पे करना शुरू करता है, आपको एडवर्टीजमेंट शुरू हो जाते हैं. दैट इज अ पेड सर्विस, है ना. तो उसमें क्या होता है कि अगर मैं अपना चैनल बनाऊं और मेरा चैनल चल पड़े, उसमें फॉलोअर बहुत ज्यादा हो जाए, सब्सक्राइबर बहुत आ जाए और उसमें व्यूज भी बहुत आने लगे, तो यूट्यूब मुझे एड्स देता है और मेरे को पेमेंट मिलती है. तो उस कंसेप्ट में कोई इशू नहीं है. दैट इज अ कंपनी पॉलिसी और ये ऑल ओवर वर्ल्ड हो रहा है कि उसमें एडवर्टीजमेंट्स आते हैं जैसे नॉर्मली टीवी पे आते हैं. अब आती है बात की जो आपको एडवर्टीजमेंट दिख रहे हैं, तो उसमें मैं आपको मनी एंगल बताता हूँ कि आजकल बहुत सारी एप्स आ गई हैं, फेक एप्स आ गई हैं, विच आर प्रॉमिसिंग, फॉल्स प्रॉमिस दे रहे हैं कि दे विल डबल योर मनी, दे विल इंक्रीज योर मनी. आप ऐसे फॉल्स एप्स के चक्कर में ना बने. पहली चीज क्या है, कोई भी अगर आप RBI गाइडलाइंस चेक करेंगे, कोई भी जो ऐप होती है बैंक की होनी चाहिए,
कोई भी बॉडी, कोई भी ऐप आपको इस प्रकार से पैसा दे नहीं सकती, पैसा डबल नहीं कर सकती या पैसा इंक्रीज नहीं कर सकती। तो कोई भी फेक वेबसाइट हो, फेक कोई लोन ऐप हो, फेक कोई भी ऐप हो जो आपको प्रॉमिस कर रही है कि हम आपका पैसा ये कर देंगे वो कर देंगे, आप उसके धोखे में मत पड़े। दूसरी चीज क्या है, अगर आपको कोई भी एडवर्टाइजमेंट दिखता है और अगर वो कोई सामान बेच रहा है या कोई प्रॉमिस देख रहा है तो उसको आपको वेरीफाई करना पड़ेगा जस्ट बेस कि वो कहीं पे ऐड आ गया, यूट्यूब पे, गूगल पे आ गया, दैट डज नॉट इंश्योर द ऑथेंटिसिटी ऑफ एनीथिंग। तो वी शुड ऑलवेज बी केयरफुल व्हेनेवर वी आर डूइंग एनी काइंड ऑफ ट्रांजेक्शन। जो मैं हमेशा बोलता हूँ साइबर स्पेस में, वी शुड नेवर एवर शेयर अ पर्सनल डिटेल और बैंकिंग डिटेल ओवर सोशल मीडिया और ओवर फोन। कभी भी फोन और सोशल मीडिया पे अपनी पर्सनल बैंकिंग डिटेल शेयर ना करें, इररिस्पेक्टिव वो ऐड कहां पर आ रहा है। सर पर वेरीफाई कैसे करेंगे उनको किसी ऐप की? वेरीफाई में आपको उसमें वेरीफाई आपको मैम ये करना है कि आप उसकी जो भी पर्टिकुलर ऐप है या जो भी आपको एडवर्टाइजमेंट दिखा उसकी कोई पर्टिकुलर वेबसाइट होनी चाहिए। आप उस पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाइए और उस वेबसाइट को चेक करिए कि क्या ये जेन्युइन वेबसाइट है कि नहीं। मैं एग्जांपल देता हूँ कि बहुत सारे आजकल ई कॉमर्स जॉइंट हो गए हैं, बहुत अच्छे सामान खरीदते हैं, मैं भी सामान खरीदता हूँ ई कॉमर्स जो भी आपके वेबसाइट होती हैं, बट बहुत छोटे छोटे कंसेप्ट होते हैं, चीट कोड्स होते हैं कि 10,000 का फोन अगर कोई 100 रुपए में बेच रहा है या 1,00,000 का फोन कोई अगर 10,000 रुपए में बेच रहा है, क्या आपको कोई इतना डिस्काउंट दे सकता है? दूसरी चीज क्या है जो आप देख रहे हो, उसका यूआरएल चेक करो कि क्या अमेजोन की स्पेलिंग सही लिखी है, क्या फ्लिपकार्ट की स्पेलिंग सही लिखी है। तो बहुत से लोग इनके नाम का मिलता जुलता वेबसाइट बना लेते हैं और हमें लगती है कि जेन्युइन वेबसाइट है। तो हमेशा हमें ध्यान रखना है यूआरएल क्या है, हमेशा ध्यान रखना है सामान जो हम खरीद रहे हैं उसका रेट क्या है, हमेशा ध्यान रखना है वेबसाइट जो है वो क्या ऑफिशियल वेबसाइट है कि नहीं। जो मैंने अभी आपको बताया HTTP वेबसाइट होती है, क्या वो वेबसाइट HTTPS है, क्या वो HTTP है, ये भी अगेन एक चेक है। सबसे मेन चीज क्या है, अगर आपको वो वेबसाइट किसी शॉपिंग पोर्टल या कहीं पे, गुड मॉर्निंग सर, हाँ कुछ कहना चाह रहा है मैं, एक्चुअली बस मैं फिनिश कर देता हूँ, मैं आपका डाउट लेता हूँ। एक टाइम पे अगर एक टाइम पे एक आदमी बोले, मैं जरा मैम दो मिनट रुक जाइए, आप जो भी बोल रहे हैं 2 मिनट आप रुक जाइए ना, मैं आपको मौका दूंगा। यस सर। तो बस वही मैंने बात बोली कि एट द एंड देयर इज नो फुल प्रूफ, कोई ऐसा आइडिया नहीं होता दुनिया में, ऐसी कोई ट्रिक नहीं है जो बोलेगा कि हाँ ये जो आदमी आपको एडवर्टाइजमेंट मिल रहा है सामने देख रहा है जर्मनी है। क्योंकि आजकल इतने ज्यादा लोग सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, इतने ज्यादा हमारा ऑनलाइन स्पेस बढ़ गया है कि कोई भी टूल सॉफ्टवेयर नहीं कह सकता। तो बस ये प्रेजेंस ऑफ माइंड की बात है कि जहां पे आप ट्रांजेक्शन करते हो वहां पे आपको खुद से जज करना है कि क्या ये जर्मन सामान बेचने वाला है या कोई फेक फर्जी इस टाइप से होगा। अब कोई डाउट पूछ रहा था सर, मैं पूछ रही थी सर, अगर कोई आपसे सेक्स चैट करने की कोशिश करता है आपके बिना परमिशन के, तो क्या ये क्राइम है और क्या हम इसे साइबर क्राइम के अगेंस्ट में कर सकते हैं इसे पनिश के लिए? मैम इसमें मैं लॉ पॉइंट ऑफ व्यू बताता हूँ, इट्स अ क्राइम, इट इज एक्चुअली अ क्राइम। अगर कोई किसी भी महिला के साथ आपत्तिजनक या कोई वल्गर कमेंट से कोई बात करता है, कुछ भी अगर उसे करता है, दिस इज आउटरेजिंग द मॉडेस्टी ऑफ एनी वुमेन। तो इसमें पॉइंट क्या है कि ये साइबर क्राइम है। साइबर क्राइम दो हमारे लॉ होते हैं, एक होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 है, दूसरा है इंडियन पिनल कोड। साइबर क्राइम इज गवर्न्ड बाय बोथ लॉज, IPC से भी गवर्न्ड है, IT एक्ट से भी गवर्न्ड है। तो ये IPC में जो आउटरेजिंग द मॉडेस्टी ऑफ वुमेन है, मैं आपको दो सेक्शन बता भी देता हूँ, 354 है और 509 है, दोनों ही सेक्शन से जिनमें कवर हो जाएगा कि कोई अगर महिला से कोई भी आपत्तिजनक बात उसकी मर्जी के बिना की जा रही है, उसे परेशान किया जा रहा है, उसको हैरेस किया जा रहा है, तो आप उसमें कंप्लेन कर सकते हैं, ये साइबर क्राइम अंडर IPC आ जाएगा। So there is one more question, that it is important to have a VPN connection. नहीं, VPN connection के देखिए बहुत से लोग use करते हैं, दोनों चीजें हैं। I am personally not a, I'm not like a big fan of VPN connection. Reason being, एक थोड़ा सा एक myth है कि आप अपनी privacy को protect करने हेतु आप VPN use कर रहे हो, परंतु उसकी भी ट्रैकिंग हो जाती है, जो भी क्रिमिनल होगा या जो भी सर्वेलेंस एजेंसी होती हैं वो आसानी से VPN का डेटा ले सकती हैं। हाँ, इफ यू वांट टू यूज VPN देयर इज नो इशू, आप VPN यूज करना चाहते हो वेल एंड गुड, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको कोई ऐसा खास एडवांटेज नहीं मिलेगा जो आप नॉर्मल कनेक्शन से नहीं कर सकते। तो
So it's your wish. If you want to use, you can use VPN connection. Okay, sir. Sir, is there any website or number to complain any chat or report any number? Yes, ma'am. आपको मैंने जो भी वेबसाइट बताई थी www.cybercrime.gov.in मैं रिपीट करता हूँ www.cybercrime.gov.in अगर आप चाहते हो तो आपको मैं लाइव डेमो दिखा सकता हूँ if you want. Yes, sir. ठीक है, मैं अपनी स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ आपको. अभी मैं वेबसाइट खोल के दिखाता हूँ कि कैसे हमें इसमें जाना है. अभी आपको मैं अपनी स्क्रीन दिखाता हूँ. आपको मेरी स्क्रीन दिख रही है? Yes, sir. देखिए मैं यहाँ पे ब्राउजर में ऊपर लिखूंगा www.cybercrime.gov. देखिए मैंने लिखा ना यहाँ पे cybercrime.gov.in मैंने लिखा. अब इसको मैंने एंटर किया. अब इसमें क्या है, ये देखिए इन्होंने, ये देखिए ये है वेबसाइट इसकी. ये देखिए मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ. दिस इज द वेबसाइट, दिस इज ऑल द पोर्टल इज कॉल्ड नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल. ये आप देखिए ऊपर मैं हाईलाइट कर रहा हूँ. दिस इज कॉल्ड नेशनल रिपोर्टिंग, नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल. ये पोर्टल है, आप इसको यूआरएल नोट कर सकते हैं. अदरवाइज बहुत सिंपल आपको बताता हूँ मैं तरीका. आप गूगल पे जाइए, आप यहाँ पे लिखिए नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल, आप एंटर करिए. पहला लिंक जो आएगा ये आ रहा है आपका, यहाँ पे आपने क्लिक किया है ना, और यहाँ पे आपको होम में जाना है और ये वेबसाइट खुल जाएगी. शॉर्टकट भी यही है cybercrime.gov.in, यहाँ पे है, आप यहाँ से भी जा सकते हैं. अब ये वेबसाइट खुल गई. अब आपको क्या करना है, जो आपने मैम ने पूछा फाइल या कंप्लेन पे क्लिक करिए. मैंने क्लिक किया, अब यहाँ एक ऑप्शन आ रहा है, मैंने आई एक्सेप्ट किया. अब आप देखिएगा इस वेबसाइट में दो ऑप्शन आ रहे हैं. ये देखिए राइट हैंड साइड पे क्या लिखा है, रिपोर्ट अदर साइबर क्राइम, यानी कि पैसे निकल गए, सोशल मीडिया हैकिंग हो गई या कुछ भी हो गया. वुमेन चाइल्ड मैटर में, जैसे आपने बोला कि कोई आपसे बदतमीजी कर रहा है, कोई इस टाइप से चैट लिख रहा है, आप यहाँ पे कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं. यू हैव गॉट टू ऑप्शंस, रिपोर्ट एनोनिमसली, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपकी गोपनीयता नहीं जाएगी, आप सीक्रेटली इन्फॉर्म कर सकते हैं, या रिपोर्ट एंड ट्रैक में जा सकते हैं. यहाँ पे आपको गोपनीयता का इशू नहीं है, यहाँ पे आपको अपनी सारी डिटेल आप बता सकते हो. तो यू कैन रिपोर्ट एनोनिमसली ऑल्सो and you can report normally also. So this is a platform where you can report matters related to women and child. So aap ghar baithe, if somebody is harassing you, somebody is troubling you, you can easily visit this website and register your complaints related to women and child, ya fir yahan pe koi bhi cyber crime ho, paisa nikal gaya ya koi ID hack ho gayi. So I hope ye clear ho gaya. Aur kuch kisi ka question? Yes sir, this is the last question I'm asking. As a consumer or user, what all things we should keep in mind while doing online transactions? Firstly, ma'am, main bolunga, the foremost thing for any cyber security, kahunga main kya sakta hun, kya bolu main? Tip bolunga ya strategy bolun, kuch bhi bolun, is that never ever share your personal banking detail with anyone. कोई फोन पे, कोई सोशल मीडिया पे अगर आपकी कोई पर्सनल बैंकिंग डिटेल पूछ रहा है, मांग रहा है, आपको कभी शेयर नहीं करनी. दूसरी चीज है फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ अ कंज्यूमर, जो आपने बोला फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ अ कंज्यूमर, आई अंडरस्टैंड व्हाट यू मीन बाय दैट. इफ यू आर बाइंग सम गुड फ्रॉम अ ई-कॉमर्स वेबसाइट और पर्टिकुलर ऐप, नाउ यू हैव टू इंश्योर दैट पर्टिकुलर वेबसाइट और दैट पर्टिकुलर ऐप इज ऑथेंटिक, इज दैट पर्टिकुलर ऐप और दैट पर्टिकुलर वेबसाइट इज ऑफिशियल. तो हमेशा उस पर्टिकुलर वेबसाइट, उस ऐप पे जाके जाइए जहाँ पे पर्टिकुलर Amazon, Flipkart या पर्टिकुलर बैंक की ही हो. तो इस चीज को हमेशा इंश्योर करना है कि अगर हम कोई चीज डाउनलोड करते हैं, कोई चीज जाते हैं, कोई वेबसाइट विजिट करते हैं, और अगर हम कोई ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, तो उसमें हमेशा ध्यान रखें कि ऑफिशियल साइट्स हो. इसके अलावा देर आर टू फैक्टर, थ्री फैक्टर ऑथेंटिकेशन, क्योंकि हम जब भी एज अ कंज्यूमर हम कुछ भी सामान खरीदते हैं या डूइंग एनी काइंड ऑफ एक्टिविटी ऑन सोशल मीडिया, तो उसमें क्या है कि वी आर यूजिंग नंबर ऑफ वॉलेट्स, तो उन सब में टू फैक्टर थ्री फैक्टर ऑथेंटिकेशन होता है. तो अगेन वी हैव टू इंश्योर कि जो हम
टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है वो हमारा इनेबल्ड हो, हमारा मोबाइल नंबर लिंक हो हमारे बैंक खाते से, हमारा ओटीपी सीवीवी नंबर कहाँ शेयर करना है दैट शुड बी क्लियर कि हम सही जगह शेयर करें. मोस्ट एसेंशियल थिंग इज कि जो मैंने बोला फिशिंग वाला फ्रॉम द एंगल ऑफ कंज्यूमर कि मोस्ट ऑफ द टाइम व्हाट आई हैव सीन इज दैट कि पीपल सेंड अ लिंक और फिर कोई रिमोट एक्सेस ऐप इज देयर व्हिच गेट्स इंस्टॉल्ड इन योर फोन. To kindly ensure that there is no remote access app working in your phone or in your laptop or in your desktop, क्योंकि वो आपके सिस्टम को हैक कर सकती है. Apart from that, consumer perspective से मैं ये कहूँगा कि see at the end of the day, cyber crime is all about common sense. Because if there is no foolproof technique कि मैं आपको बोल दूँ कि हाँ ये particular website है, this is 100% authenticated. Yes, again I have taught you the way कि अगर HTTPS website है, अगर उसको secure website का certificate मिल रखा है. Yes, the level of trust should always be more. But compared to HTTP, HTTP भी जरूरी नहीं fake हो, but कोई foolproof चीज नहीं है. हाँ, मतलब कि अगर हम ध्यान से किसी भी website को study करें, we can always make out that particular website is genuine or fake. तो overall जो आपका query है, it's very difficult to answer क्योंकि बहुत से लोग पूछते हैं कि सर आप हमें shortcut बता दो या हमें specific एक सेट पैटर्न बता दूं कि वी आर एबल टू ऑथेंटिकेट. अगेन इट्स वेरी डिफिकल्ट क्योंकि क्रिमिनल्स इनोवेट करते हैं, नई नई चीजें लाते हैं, तो हम नहीं कह सकते कि ये पर्टिकुलर चीज या पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म जो है 100% फुल प्रूफ है. इट्स ऑल अबाउट प्रेजेंस ऑफ माइंड. आप अपना जो कुछ भी बैंकिंग डिटेल है, आपकी पर्सनल डिटेल है, आप हमेशा कोशिश करो, मैं टिप्स में बोलूंगा, कभी भी फोन पे शेयर मत कर देना. इररिस्पेक्टिव वो आपका भाई बंधु जानने वाला फ्रेंड कोई भी हो, आप उसको शेयर मत करो. तो दैट्स इट. मतलब कि फोन पे हमेशा हमें अलर्ट रहना है. व्हाट्सएप कॉल हमें डिस्करेज करनी चाहिए व्हाट्सएप कॉल, क्योंकि बहुत बार इशू आता है उन्हें ट्रेस करने में, तो व्हाट्सएप कॉल को भी अवॉइड करना चाहिए. नॉर्मल कॉल पे आप कुछ डिटेल शेयर ना करो और सोशल मीडिया में आपके जिससे भी इंगेजमेंट हो रहा है तो उनसे आप बच के रहिए कि किस प्रकार की आपकी प्राइवेसी या कैसे, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे अगर आपको इस चीजों से दूर रहना है तो यू विल हैव टू बाय अ वेरी बेसिक फोन जो आज से 10 साल पहले हमारे होते थे नोकिया 3300 1100. बट अगेन दैट इज नॉट पॉसिबल क्योंकि अब हमारी जो एज है वो स्मार्टफोन की है. तो कोई फुल प्रूफ तरीका तो नहीं है, इट्स जस्ट प्रेजेंस ऑफ माइंड और थोड़ा सा हमें अपने अगर हम अलर्ट रहेंगे तो हमारे साथ साइबर क्राइम नहीं होगा. सो सॉरी बट देयर इज वन मोर क्वेश्चन. हां पूछिए. इफ समबडी इज यूजिंग एनी फोटो एंड एक्सेस व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम, व्हाट शुड that person do? Or if someone is blackmailing someone, unki purani photos aur unki purani chats, to wo kya ek cyber crime hai? Bilkul ma'am, bilkul cyber crime hai. Ye harassment hai kisi bhi mahila ka, kisi bhi lady ka, ki isme aapko report karni chahiye. Bilkul ye cyber crime hai, bahut hi heinous cyber crime hai ki aap kisi ko cyber se pareshan kar rahe ho. Iske alawa aap apart from reporting to police on your part, jise maine bahut bada dekha, log kehte hain ki sir aap bas us आदमी को आइडेंटिफाई कर लो या मतलब कि हमारी से रिपोर्ट ले लो, उस आदमी की काउंसलिंग हो जाए. पुलिस का काम काउंसलिंग नहीं है. पुलिस का काम ये होता है कि कोई केस आता है, कोई मैटर आता है तो केस रजिस्टर करना और क्रिमिनल को जेल भेजना. बट यस, मेनी पीपल अप्रोच अस कि सर लड़के को बुला के काउंसलिंग कर दी जाए या आइडेंटिफाई कर लिया जाए कौन है. वो सारी चीजें वी अंडरस्टैंड कि एक सोशल थोड़ा सा हायरार्की में, सोशल स्टाटा में कुछ हमारे ऑब्लिगेशंस होते हैं, कुछ कंपल्शंस होते हैं. Their parents also request कि सर थोड़ा सा लेडी का मामला है या लड़की का मामला है, थोड़ा सा करियर स्पॉइल हो जाएगा किसी का. तो वो सारे एंगल हम ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड में भी देखते हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट, रिपोर्टिंग पुलिस को, पुलिस की कार्रवाई के अलावा आपको अपने एंड पे भी रिपोर्ट ब्लॉक करना चाहिए. और ऐसे हर प्लेटफॉर्म पे ऐसे मेजर्स हैं, रिपोर्टिंग मेजर्स हैं जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हो. ज्यादा से ज्यादा आई वुड इंकरेज एवरीवन टू कम फॉरवर्ड एंड रिपोर्ट सच मैटर्स, क्योंकि नॉर्मली महिला संबंधित या लेडी संबंधित मामले ज्यादा समाज में पहले नहीं आते थे. अब थोड़ा सा रिपोर्टिंग बेटर हुई है, तब भी अगर आपको कोई परेशान कर रहा है तो आपको बिना हिचक के रिपोर्टिंग ज्यादा से ज्यादा करनी चाहिए. थैंक यू सो मच फॉर आंसरिंग द क्वेश्चन सर, वी ऑल लर्न अ लॉट फ्रॉम इट. एक कोई अंकित सजवान है, उन्होंने भी हाथ उठाया, अगर उनका कोई डाउट है, अगर वो कुछ बोलना चाहते हैं तो उनको भी हम क्वेश्चन ले लेते हैं. अंकित कुछ कहना चाह रहे हो आप? क्लोनिंग कैसे हो रही है? क्लोनिंग हो रही है जो आपका डेबिट कार्ड होता है ना, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड जो कुछ भी होता है आपका, हम ATM कार्ड कहते हैं डेबिट कार्ड को,
उसके पीछे जो मैग्नेटिक स्ट्रिप होती है ना उसका कॉपी बनाते हैं, आपके जो भी कार्ड में जो भी जो लाइफ होती है वो मैग्नेटिक स्ट्रिप में होता है सारा कंप्यूटराइज डेटा। अब RFID कार्ड में भी वो मैग्नेटिक स्ट्रिप है, तो हाँ वो अलग चीज है कि आजकल कॉन्टैक्टलेस कार्ड हो गए वो सब, तो नॉर्मली हम उसको स्वैप नहीं करते, बट दैट डजंट मीन कि RFID कार्ड को आप नॉर्मल क्रेडिट कार्ड की तरह डेबिट कार्ड यूज नहीं कर सकते, क्योंकि फॉर एग्जाम्पल मेरे पास RFID कार्ड है, उस पर वाईफाई सिंबल बना है, मुझे मालूम ही नहीं है कि वो RFID कार्ड है। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं हर जगह शॉपिंग कर रहा हूँ, हर जगह ATM मशीन पे जा रहा हूँ, कार्ड को इंसर्ट कर दे रहा हूँ, तो वो नॉर्मली कार्ड तो वर्क करेगा ही करेगा ना, तो जो उसकी मैग्नेटिक स्ट्रिप है उसका कॉपी तो कोई भी स्क्रीनिंग डिवाइस कर सकता है। साथ में द वर्स्ट पार्ट इज दैट कि जो नॉर्मल कार्ड होते थे हमारे, अभी भी आजकल आते हैं वो वैसे, पर कम हो रहे हैं धीरे धीरे, RFID कार्ड ज्यादा आ रहे हैं, वो कॉन्टैक्टलेस कार्ड अब ज्यादा खतरनाक हो गए हैं क्योंकि उनकी हैकिंग हो सकती है, क्योंकि वो रेडियो वेव्स पे काम करते हैं। नॉर्मल कार्ड जो हमारे डेबिट कार्ड होते थे वो तो फिजिकली काम करते हैं कि जब तक आप उसको स्लॉट में नहीं डालोगे अंदर वो कुछ भी रीड नहीं कर पाएगा। तो हाँ, इफ यू हैव टू आस्क मी वेदर RFID कार्ड्स कैन बी क्लोन, यस उनकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, परंतु अगेन उनके खुद के प्लस पॉइंट्स भी हैं, खुद के माइनस पॉइंट्स भी हैं। इफ वी आर अलर्ट एंड इफ वी आर अवेयर तो हम बिल्कुल, if something is cloned but we need to have an access of our pin number na, without the pin number how can the clone that clone card will get the authentication on the ATM? उसमें देखिए ना, मैंने आपको क्या बताया, उसी में मैंने आपको एक स्लाइड बताई थी ना कि आपको हमेशा कीपैड से अपने हाथ को प्रोटेक्ट करना है। जो भी स्कीमिंग डिवाइस लगेगी ना उसके साथ में आसपास कोई ऐसा कैमरा होगा, या कोई हो जाता है बहुत बार क्या होता है कीपैड में ना हम की लॉगर्स लगा देते हैं कि जो आप चीज टाइप कर रहे हो ना उसकी मॉनिटरिंग हो जाती है कि आपने किन किन की स्ट्रोक्स पे हिट किया। तो सेम गोस फॉर पिनहोल कैमरा, कि साइड में या ऊपर नीचे कहीं CCTV कैमरा में आपके पिन की कैप्चरिंग हो जाएगी। तो अगेन मैं आपको बता रहा हूँ आजकल हैकर्स इतने ज्यादा सोफिस्टिकेटेड हो गए हैं, आजकल नया तरीका आ गया है कि ATM मशीन से 100 मीटर या 50 मीटर की डिस्टेंस पे वाईफाई से वो हैक करेगा आपका RFID कार्ड। तो ऐसा नहीं है कि ये क्रिमिनल्स मतलब सिर्फ और सिर्फ एक स्कीमिंग डिवाइस लगा के आपके कार्ड को कॉम्प्रोमाइज करेंगे, तो हमेशा थोड़ा सा ध्यान रखना जरूरी है। चलो सर, आई होप आप सबके डाउट सब क्लियर हो गए होंगे। सर सर एक क्वेश्चन है, बस आखिरी डाउट ले लेते हैं ना, थोड़ा सा टाइम अब ज्यादा हो गया, आप पूछिए। यस सर, जैसे आप पूछिए सर, हमारा अकाउंट जैसे हम गूगल पे इस्तेमाल करते हैं तो हमारा अकाउंट और फोन नंबर से लिंक हो गया है, तो क्या अकाउंट नंबर से भी कुछ हो सकता है कि मतलब आप कि आपको मतलब स्कैम हो सकता है इस तरीके से, आपको अगर फोन नंबर किसी के पास हो तो? नहीं मैम, अगर जैसे आपका जो मैं सवाल समझ पाया, व्हाट आई एम एबल टू अंडरस्टैंड, द थिंग इज दैट सी आपका फोन नंबर तो सबके पास होगा, जो भी आपके कॉन्टैक्ट हैं, आपके ब्रदर सिस्टर, आपके पेरेंट्स, आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव, सबके पास आपका नंबर है। That doesn't mean कि आपका मोबाइल नंबर होने से आपका कोई भी वॉलेट या कोई भी ऑनलाइन नेट बैंकिंग आपका हैक हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। क्योंकि रीजन क्या होता है, सारे ही वॉलेट सारे ही बैंक में आपके 2-factor 3-factor ऑथेंटिकेशन होता है। नॉर्मली मैं देख रहा हूँ 3-factor ऑथेंटिकेशन आजकल सारे वॉलेट में आ गया है, उनका पर्पस ही है। फॉर एग्जाम्पल मेरा मोबाइल नंबर है, मेरा मोबाइल नंबर आपके पास है, तो आप मेरा अकाउंट थोड़ा ना हैक कर लोगे। रीजन क्या है, चलो ठीक है आप गूगल पे पे या कहीं पे भी, आप पहली चीज है आपको मेरे मोबाइल नंबर से इंस्टॉल करना पड़ेगा, दूसरी चीज है चलो ठीक है आप कैसे भी करके मेरे मोबाइल नंबर से आप मेरा अकाउंट एक्सेस करने की कोशिश भी करते हो तो उसमें मेरा पासवर्ड होगा, उसमें मेरी OTP आएगा, मेरे खुद के सेट पे आएगा OTP, उसमें पिन नंबर होगा, उसमें CVV नंबर होगा, तो बहुत सारे चेक्स होते हैं जहां पे मेरे को नोटिफिकेशन मेरे को आएगा ना कि मेरा कोई ऑनलाइन मोबाइल नंबर या कोई खाता है एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है। That is why, that is the main reason कि क्रिमिनल आपको फोन करता है ना, और वो आपको बस इनडायरेक्टली बोलता है, he won't say कि आपका पिन नंबर दे दो, he won't say आप अपना OTP दे दो, वो आपको बोलेगा कि आपका कोई हॉलीडे पैकेज का या कोई भी जैकपॉट का कोई लॉटरी लग गया है और आपको एक लॉटरी नंबर आया है, जैकपॉट नंबर आया है, हॉलीडे पैकेज नंबर आया है, वो कहेगा 3 digit या 4 digit आया है, इनडायरेक्टली वो आपका OTP मांग रहा है या पिन नंबर मांग रहा है। आप अपने फोन में देखोगे आप कहोगे हाँ ये 4 digit आया है, 1234 आया है, आपने इनडायरेक्टली आपके फोन में जो OTP आया था उसने ब्रेन वॉश कर दिया आपको, उसने बोला कि आपको हम ट्रेवल्स एंड टूर्स से बोल रहे हैं और ट्रेवल्स एंड टूर्स में जाके आपको फलाप पैकेज का जैकपॉट लग गया। अब आपका माइंडसेट जो चला गया, आप चले गए घूमने के मोड में,
कि मेरे को गोवा जाना है या कहीं फॉरेन कंट्री जाना है, और वो आपको बोलेगा फला कोड आ गया आपको फॉरेन कंट्री घूमने का, आपने इनडायरेक्टली उसको अपना ओटीपी ओटीपी या पिन नंबर शेयर कर दिया। तो हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी हम फोन पे किसी से बात करें, कभी भी आप अपना कोई भी इस प्रकार का डिटेल शेयर ना करें, पर्सनल बैंकिंग डिटेल शेयर ना करें। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच सर फॉर आंसरिंग दीज क्वेश्चंस, वी लर्न अ लॉट फ्रॉम इट एंड थैंक यू वंस अगेन। नाउ आई हैंडेड ओवर द सेशन टू मिस ईशा टू काइंडली टेक ओवर द सेशन। Thank you very much, sir. Your enthusiasm was contagious. Thank you very much, Ms. Preeti. With this, our session comes to an end, and I believe that each one of us has learned a lot from it. Dear participants, there will be a feedback form given to you all through the chat box, and I request everyone to kindly fill that form. Then only we will be able to provide you all with a certificate. Now I invite Mr. Kapil, President and CEO of Hyperversion. एक चीज़ मैं थोड़ा सा छोटा सा interrupt करूँगा। कि लोग धीरे धीरे पार्टिसिपेंट्स कम होते जाएंगे, सेशन खत्म हो रहा है, तो बिफोर दे लीव मैं एक एंड में नोट बोलना चाहता हूँ। सारे जो भी मैंने साइबर क्राइम की जो भी आपको टिप्स बताई, माय एंड में एक मेरी हम्बल अपील है कि व्हेनेवर वी आर टेकिंग सच सेशंस, मैं भी बहुत बार खुद देता हूँ पर्सनली या मेरे स्टाफ से कहता हूँ आप सेशन लीजिए, आप सोसाइटी में जो गरीब लोग हैं, जो जरूरतमंद लोग हैं, या जो इतने पढ़े लिखे नहीं है, जो इतने कैपेबल नहीं है, आप हमारा मैसेज उन तक कन्वे करें। मतलब कि मेरे को इश्यू नहीं है इफ आई एम एड्रेसिंग 10 पीपल 20 पीपल, आई ऑलवेज एड्रेस विद द होप दैट आई एम क्रिएटिंग 10 20 माउथ पीसेस, कि आप हमारे मैसेज को उन तक पहुंचाएं। क्योंकि साइबर क्राइम में पढ़ा लिखा आदमी हो या कोई गरीब आदमी, सबके साथ बराबर होता है। जो पेन है मनी लॉस का, स्पेशली जो मनी लॉस का पेन होता है, वो गरीब पे ज्यादा होता है, बिकॉज वी फील वेरी बैड। क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया, पैसा रिफंड कराना इज अ बिग डील, क्योंकि जो पैसा बैंक खाते से निकल गया वो क्रिमिनल 2 मिनट में एटीएम विड्रॉल कर लेता है। तो गरीब आता है, कोई भी आता है, वो हमसे बोलता है, दे गेट्स वेरी सैड, उनकी मंथ्स एंड मंथ्स ऑफ सेविंग्स होती है, और क्रिमिनल उनको बेवकूफ बना के उनको ठगी या कोई भी चीट करता है। सो अगेन माय हम्बल रिक्वेस्ट कि व्हाट एवर लर्निंग लेसन्स दैट यू हैव गॉट, ट्राई टू शेयर विद योर फ्रेंड्स, विद योर सोसाइटी, एज वेल एज जो आपको समाज में गरीब दिखे, जरूरतमंद दिखे, उनको तक भी आप हमारा मैसेज कन्वे करें। छोटी छोटी टिप्स हैं कि क्यूआर कोड स्कैन मत करिएगा, आपके पैसे चले जाएंगे, पैसा आपको कभी नहीं आएगा। छोटी टिप है कि कोई भी व्हाट्सएप लॉटरी, कोई भी केबीसी लॉटरी नहीं लगती, किसी भी अनजान लिंक पे क्लिक मत करिएगा, क्योंकि वो लोग भी अब स्मार्टफोन रखते हैं, हर आदमी अपना स्मार्टफोन रखता है, परंतु हम लोग को नहीं मालूम, मेरे को भी बहुत बार नहीं मालूम कि स्मार्टफोन कैसे चलाना है, मुझसे भी गलती हो जाती है। बट आई नो द चेक्स एंड मेजर्स कि मुझे कैसे चेक्स रखने हैं, परंतु शायद बहुत से लोगों को नहीं मालूम है या उनके एजुकेशन बैकग्राउंड नहीं है। तो हमें एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ इंडिया सिर्फ एक, मतलब ये नहीं बोलना कि हमें अवेयरनेस हो गई तो हम खुश हो गए, हमने फ्रेंड्स को बता दिया, हमें सोसाइटी में भी मैसेज कन्वे करना है, क्योंकि वी टुगेदर कैन डिफीट साइबर क्राइम, इट्स नॉट अ प्रोग्रेटिव ऑफ सिंगल इंडिविजुअल या एक साइबर थाना या एक स्टेट का, वो नहीं है। हर सोसाइटी के हर मेंबर की जिम्मेदारी है कि हम मिलके राइट नॉलेज और राइट अवेयरनेस सबसे शेयर करें। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू एनजीओ, आपने मेरे को इनवाइट किया, एंड थैंक यू एवरीवन फॉर हैविंग मी, एंड होपफुली हम लोग शायद अपना मैसेज कन्वे कर सके। यस सर, वी विल श्योरली कीप ऑल दीस थिंग्स इन माइंड। नाउ आई इनवाइट मिस्टर कपिल, प्रेसिडेंट एंड सीईओ ऑफ परिवर्तन, टू काइंडली डिलीवर द वोट ऑफ थैंक्स टू आवर बिलव्ड गेस्ट speaker on behalf of Parivartan, the Change NGO. Over to you, sir. Thank you so much, Isha, for such a wonderful hosting. And I would welcome and thanks DST sir for such an overwhelming session. Or after 2017, sir, this is the second session we have taken from the police department. 17 में मुरादाबाद में एक cyber security के ऊपर बहुत बड़ा session था, हम लोग कुछ सारे volunteers वहाँ participate किए। सो लाइक एवरी अदर थिंग, देर इज़ वन मोर थिंग कि अपनी इंफॉर्मेशन को, अपनी लर्निंग को भी अपग्रेड करते रहना हम सब लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। 2017 में थ्रेड्स जो थे वो सिर्फ स्किमिंग तक या फिर एटीएम के उस तक सीमित थे, या 21 चल रहा है, 4 साल में जो हमारे क्रिमिनल्स हैं, इन लोगों ने भी बहुत ज़्यादा अपडेट किया अपने आप को। तो वाई शुड सोसाइटी वॉन्ट अपडेट देमसेल्व्स। अभी जो सर प्रॉब्लम है,
आपने बहुत अच्छे से सारी चीजें हाईलाइट करी हैं, और बीइंग अ यूथ हम लोग को दिख रहा है कि सोशल मीडिया इज वेरी एसेंशियल फॉर ऑल ऑफ अस, बट एट द सेम टाइम हैविंग सच सिक्योर ट्रांजेक्शन, हैविंग सिक्योर यूजेस ऑफ सोशल मीडिया इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. तो सेशन में सर ऑलरेडी सारी चीजें डिस्कस हैं. एक छोटी सी चीज थी जो मुझे पूछनी थी, वो था सर एक फेक सर्वेज का एक बहुत अच्छा एक चलता है कुछ, जैसे एडिडास एक आपकी साइट है या फिर आपका एक कोई और बड़ी शॉपिंग साइट है, उन लोगों ने अपने एक फेक सर्वे क्रिएट किए, एंड विद द हेल्प ऑफ दैट फेक सर्वे दे यूज अ काइंड ऑफ प्रमोशन कुकिंग लाइक सर्कुलेट दिस मैसेज टू 25 ग्रुप्स एंड शेयर दिस विद सम ऑफ योर फ्रेंड्स, 5 ग्रुप्स, 5 फैमिली ग्रुप्स, एंड यू विल गेट 60% 70% ऑफ डिस्काउंट ऑन योर शूज ऑफ एडिडास. तो ये सर मैंने खुद एनकाउंटर किया था, और मैंने देखा कि ये 2-4 ग्रुप में जब शेयर किया, और ये सर लास्ट ईयर की बात है, तो मुझे खुद ये लगा कि ये भी एक न्यू तरीके का क्राइम है जो चल रहा है, और मे बी इट इज़ अ प्रमोशनल थिंग, बट मुझे लगा कहीं ना कहीं अगर कभी भी ऐसी चीज़ें जो प्रॉमिसिंग हो रही है तो वो कहीं ना कहीं एक थ्रेट है. आई जस्ट वॉन्टेड टू मैंशन दिस. तो आई वुड आस्क द ऑडियंस कि प्लीज़ पे स्पेशल अटेंशन टू दी सर्वेज ऑल्सो, बिकॉज नॉट ऑल दी सर्वेज आर फ्रॉम दी ऑफिशियल साइट्स. सो thank you so much sir at last for your wonderful session, and I would definitely come to Dehradun and meet you in person, and last visit jo cyber cell mein hui thi for all of our volunteers and coordinators of Dehradun team, so sabhi logon ne mujhe bataya ki your team has supported them enough, and they have definitely conveyed this message to the larger audience, and this is for your information sir, the session is already live on Facebook and YouTube, so we are continuously circulating this message to the larger audience, and that is what we believe, to share the message of change and to share to secure the secure our society and the youngsters from all these cyber threats. So thank you so much sir for your time, thank you so much Dipanshu, Isha, Prashant and Parul for organizing this such a wonderful session, and sir from the behalf of Parivartan the Change, Dehradun branch and Muradabad head office, or wheresoever we are located in Delhi NCR or all our locations, I assure you this message will be going to the larger audience, and in any case of women empowerment or any cyber awareness campaigns and anything else, so you can directly contact us, and I will definitely ask my team to coordinate with the police department of Dehradun, and we will definitely bring out some positive results in this search. Thank you so much, Sir. Thank you, Kapil. Thank you. Okay, thank you so much, everyone. This brings us to the end of our session. So I'll be saying bye to you all, with the hope that we'll be meeting again with some positive results and with some new learnings. So thank you so much, Vishwa sir. Thank you so much, Kapil sir. Thank you, everyone from Dehradun and from all the locations where we are working on. And yes, that's it from my end. And I hope you guys have filled your feedback forms too, because that will avail your certificates for this like session. And yes, let's meet on another call again. Bye-bye, everyone. Thank you. Thank you so much.